So boys and girls, welcome back. Aaj holding company final account ke kuch aur questions kare. Is that okay? So holding company ya consolidation, holding company final account. Consolidation mein. Aaj hum kya padhne wale hain? Today we are going to study bonus, how bonus is taken care of. ठीक है, अभी तक हमने कौन से adjustment कर लिए? We have checked the revaluation का adjustment, we also have checked the dividend का adjustment. Agreed? We have checked pre-post में कैसे dividend adjustment किया जाता है, कैसे abnormal item का impact दिया जाता है, ऐसे कुछ एक adjustment हमने check किए. Now it's time that we start studying what bonus shares. So, बेटा कल बोनस शेयर्स का मैंने लॉजिक आपको दे दिया था, राइट? टुडे लेट्स सी द एप्लीकेशन ऑफ इट विद द हेल्प ऑफ वन कॉन्सेप्ट क्वेश्चन. सो कैन यू प्लीज कम डाउन टू द कॉन्सेप्ट क्वेश्चन नंबर 6. प्लीज बी देयर ऑन कॉन्सेप्ट क्वेश्चन नंबर 6. एंड रीड इट. ऑन 31st March 2015, the balance sheet of H Limited and S Limited stood as follows. You have got equity share capital authorized, issued subscribed paid up share capital, and you have got general reserve, profit and loss account, bills payable, sundry creditors, provision for taxation and other provisions. You also have got some assets which are plant and machinery, furniture and fittings, investment in equity shares of S Limited, stock, debtors, bills receivable, cash and bank balance, and sundry advances. Following additional information is available. And what is that additional information? H Limited purchased 90,000 equity shares in S Limited on 1st April 2014, at which date the following balances stood in the books of S Limited: general reserve 1500 and profit and loss account 633,000. On 14th July 2014, S Limited declared a dividend of 20% out of pre-acquisition profits and paid a corporate dividend tax including surcharge at 11%. H Limited credited the dividend received to its P&L account. Do you think so there is an error? Do you think so there is an error? Yes. What is that error? Ki agar ye pre-acquisition ka dividend hai, kyunki ye kaun se period ke liye? Pre-acquisition period se related hai. So it should have been what? Reduced from investment account, it should have been credited to investment account, but it has gone to the P&L account. Am I communicating? Going ahead. 1 November 2014 ko S Limited issued 3 fully paid equity shares of 10 each for every 5 shares held as bonus shares out of pre-acquisition general reserve. Highlight the word out of pre-acquisition general reserve. On 31st March 2015, the stock of S Limited included goods purchased for Rs 50,000 from H Limited, which had made a profit of 25% on cost. Prepare consolidated balance sheet as on 31st March 2015. My first question to you all is, ye balance sheet kaun se tarikh ki di hui hai? 31st March 2015. Is that okay? So you need to first understand the gray areas where all you can create a problem. Bachcho suno. ये जो शेयर कैपिटल है 3000, आई एम आस्किंग यू वेदर इट इज बिफोर बोनस और आफ्टर बोनस. वेरी गुड, सो दिस इज आफ्टर बोनस. बेहतरीन, एग्रीड? नाउ लवली पीपल, यर इज द इन्वेस्टमेंट, यस और नो? दिस इज एट कॉस्ट. 3000 इज आफ्टर बोनस, 1500 इज एट कॉस्ट, और यहां पर नंबर्स रिफ्लेक्ट नहीं किए. नाउ दिस नंबर्स आर रिफ्लेक्टेड वेयर? इन द एडिशनल इंफॉर्मेशन. अब एडिशनल इंफॉर्मेशन के वक्त उन्होंने कहा कितने शेयर्स एक्वायर किए? 90,000. उनके टोटल शेयर्स कितने बेटा जी?
All the figures are in thousands. So 3000 divided by 10. Oh, I'm so sorry. 3000 is authorized. 3000 is authorized. 2400 is issued. I am asking you, this 2400 is before bonus or after bonus? You said it is after bonus. Say yes. Am I communicating or not? Beta, prashna sirf itna hai ki after bonus hai. Ab 240 number of shares hue ki nahi hue? 240,000. 240,000 number of shares hue ki nahi hue? 2400 divided by 10. Agar tumne ye gadbad ki, 90,000 apne acquire kiya, adjustment number 1. Divide by 240 into 100. Kya percentage aa raha hai beta, dekh ke batao. How much? 30. And what have you concluded? That this is not a subsidiary. Meri problem samajh mein aa rahi hai kya aapko? Main kya bata raha tha? Kal maine bataya tha confusion area. So aapke shares diye hue after bonus, magar niche jo acquisition date ke din diye wo kitne? 90,000. Dhyan rahe, 90,000 tab आपने एक्वायर किए थे जब तक बोनस डिक्लेयर नहीं हुआ. आपने 90,000 एक्वायर करने के बाद में उन्होंने बोनस डिक्लेयर किया, तो बीइंग अ शेयर होल्डर आपको भी तो बोनस मिला होगा, यस और नो? सो बेटा 90,000 को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा कि आपको बोनस कितना मिला. सो शैल आई डू इट? अब बेटा वो बोनस का रूल पढ़िए, कितने बोनस दिए उन्होंने. उनका यह बोलना है, एस लिमिटेड इश्यूड 3 फुल्ली पेड इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 ईच for every 5 shares held. Excuse me. Yeah. So, 3 fully paid equity shares for how much? Every 5. To beta, kya main bol sakta hoon kya? 90 wale ko kitna mila hoga? 90,000 divide by how much? 5 into 3. Kitne shares mile honge beta, batao? You mean to say 54,000 mile beta? Kitne mile fir? 54,000 is what you have received. So what is the total number now? 90,000 plus 54,000, which will turn out to 1,44,000. Yes or no? Now 1,44,000 divided by 2,40,000. Yes or no? बताओ मुझे कितना आएगा? यस. सो क्या अभी हम प्रूव कर पाएगा कि दिस इज अ सब्सिडरी? यस और नो? गुड. हैव यू अंडरस्टूड व्हाट आई हैव सेड? लवली. अब बेटा जरा एक बार ध्यान से देखना, इसको कैलकुलेशन को सिंपल बनाने का एक ट्रिक बताता हूं. बिफोर बोनस, बोनस, आफ्टर बोनस. Before bonus plus bonus is equal to what? After bonus. Before bonus, can I not say it is 5 for every 5? Plus bonus 3 is equal to what? 8. But after bonus, they have given me 240. So how many were before bonus? X. Batao kitna aa raha hai? 240 into 5 divided by 8. 240 into 5 divided by 8. You say 150. एंड बेटा जी बोनस कितना हुआ? अगर इधर x1 लिख दिया तो कितना आ जाएगा बोनस? यस बेटा, 90. सो डू यू अंडरस्टैंड दैट 90 आपको प्री एक्विजिशन रिजर्व में से लेस करना है? प्री एक्विजिशन रिजर्व में से माइनस करना पड़ेगा ना बोनस. तो कितना दिया बोनस? 90. ये निकालने का तरीका है. बोनस निकालने के लिए आपने क्या करना, जो इक्वेशन दी पहले वो इक्वेशन लिखना. 5 For every 5, how many bonus? 3. So 5 plus 3 will become what? 8. So abhi aapko after bonus kitna share capital hai pata hai? 240. So what is before bonus? It is 90. And what is, sorry, what is the bonus figure? 90. Cross multiply karke nikala. And what is before bonus is 150. Cross multiply karke nikala. Agreed or not? Boys and girls, agar dhyan se dekhe aap, to aapne shuruaat mein kitne shares acquire kiye the before bonus? 90. 90 divided by 150 into 100, again it is 60%. Check कर लो. मतलब 90 को अगर compare भी करना है ना कि you acquired 90,000, then you should compare it with the before bonus number of shares. कल भी हमने बहुत देर तक चर्चा की कि before और after comparison नहीं हो सकता. Always it has to be compared after after और before before. Clear?
एक और एडजस्टमेंट है इधर ही, देखते तुम आइडेंटिफाई कर पाते हो कि नहीं। पर इन्होंने बोनस दिया कहां से दिया बेटा, आउट ऑफ प्री एक्विजिशन प्रॉफिट। मैं आपसे पूछता हूं यहां पर जो प्रॉफिट दिया हुआ है आपको, ये प्रॉफिट कौन सा प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट कौन सा है, ये प्रॉफिट, ये 928 और रादर ये 690, ये 810, कौन से प्रॉफिट सही है? आर दे आफ्टर ऑल द एडजस्टमेंट और बिफोर एडजस्टमेंट? आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट, क्योंकि ये क्लोजिंग फिगर्स है। मगर जो यहां पर फिगर दिया हुआ है वो कौन सा है? उन्होंने कहा है डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है, उन्होंने कहा बोनस भी दिया है, यस और नो? सो बॉयज एंड गर्ल्स, पहले ये एडजस्टमेंट करोगे फिर क्लोजिंग के साथ कंपेयर करके प्रॉफिट फॉर द करंट ईयर निकालोगे। इसको हम प्यार से क्या बोलते हैं, आउट ऑफ द बैलेंस शीट एडजस्टमेंट। समझ में आ रहा है ना? जो नीचे रिजर्व दिए हुए हैं दोज आर बिफोर एडजस्टमेंट, और ऊपर बैलेंस शीट में जो रिजर्व दिए हुए हैं वो है आफ्टर एडजस्टमेंट। बिफोर और आफ्टर का कंपैरिजन नहीं हो सकता, इसलिए आपको बिफोर को कन्वर्ट करना पड़ता है, पहले वो इंपैक्ट देने पड़ते सारे, फिर उसको कंपेयर करना पड़ता है विद आफ्टर। एम आई कम्युनिकेटिंग? ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। फिर लास्ट डी एडजस्टमेंट, वी विल टॉक अबाउट इट। ऑन 31st मार्च 2015 द स्टॉक ऑफ एस लिमिटेड इंक्लूडेड गुड्स परचेस्ड फॉर रुपीज 50,000 फ्रॉम एच लिमिटेड। किसने किससे माल बाय किया? Who purchased from whom? S Limited purchased from H Limited. So who made profit? H. So which working note? Note number 3 or note number 6? Note number 6. Samajh mein aa raha hai? Because who made the profit? Holding company made the profit. All right. Aage badhte. Prepare consolidated balance sheet. Is that okay? So, shuru karte beta. Working note number 1. Yaad nahi aa raha mujhe. Very good. So, working note number 1, date of acquisition. Can I have from you date of acquisition? Bol rahe chokre, date of acquisition. 1st April 2014. Then working note number 2. Shareholding pattern. Shareholding pattern. ठीक है, शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है। फर्स्ट स्टेप, नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग, नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितना है बेटा जी? 240 सही है क्या? 2400 बोला है, डिवाइड बाय 10 किया, सो 240,000। ऑल द फिगर्स आर इन थाउजेंड्स, बराबर है ना? अब मैं सेकंड पॉइंट, शेयर्स हेल्ड बाय एच लिमिटेड, तो मैं इसको क्या करूंगा, ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन, ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन कितने 90,000 प्लस बोनस इशू कितना आया बेटा, बोनस इशू तो 90 डिवाइड बाय 5 इंटू 3, you mean to say 54, that will turn out to, what are the shares held, 144, that is nothing but 60%. So 144 divided by 240 into 100, 144 divided by 240 into 100, ye samajh mein aa raha hai ki nahi aa raha hai? Ye beta ji after bonus diya hua hai, 240 जो उनका शेयर कैपिटल है दैट इज आफ्टर बोनस। मगर अगर आप उसको 90 के साथ कंपेयर करते डायरेक्टली तो गलत हो जाता, क्योंकि 90 वॉज यू एक्वायर्ड वेन बोनस वॉज स्टिल टू बी डिक्लेयर्ड। मगर उसके बाद में तुम्हें भी तो बोनस मिला होगा, तो तुम्हें कितना बोनस मिला? तो तुमने कहा एड बोनस इशू, हर एक 5 शेयर के लिए 3 मिले, सो 90 तुम्हारे पास थे, डिवाइड बाय 5 इंटू 3, तुम्हें बोनस मिले 54, तुम्हारे टोटल हो गए 144। अब 144 को कंपेयर करोगे आप 240 के साथ तो तुम्हारा कितना परसेंटेज बन रहा है, 60%। और माइनॉरिटी कितना बोलोगे? यस बेटा 96 एंड दैट इज 40%। ऑलराइट, व्हाट इज वर्किंग नोट नंबर 3? वेरी गुड, कीप इट अप। Shall I go ahead?
So in working note number 3, you'll have analysis of profit. So in the analysis of the profit, you have got pre. Pre mein ek inner column banega, hanji banega. Post, beta kitne banau column post mein? Do. Kya kya naam hai beta? P&L account or GR. Sahi hai? Chaliye padhte hai question mein. एच लिमिटेड ने जब 1 अप्रैल 2014 को एक्वायर किया, एग्रीड, तब जीआर का बैलेंस था 1500. सो आई विल राइट डाउन जनरल रिजर्व. जनरल रिजर्व आई विल राइट डाउन इनर कॉलम में 1500. व्हाई 1500 इनर कॉलम में? और आई कैन राइट इट इन द प्री कॉलम ऑल्सो, बट वहां से लेस करना पड़ेगा. उतना ध्यान रखो लोगे, चलो कोई दिक्कत नहीं. तो अपन एक काम करते, 1500 इनर कॉलम में लिख लेते हैं. 1500 डायरेक्टली कंपेयर किया तो फंस गए, डायरेक्टली कंपेयर नहीं करना, क्योंकि 1500 इज बिफोर बोनस. मगर जो बैलेंस शीट में जो फिगर दे रहे हैं आपको जीआर का, दैट इज आफ्टर एडजस्टमेंट ऑफ द बोनस. सो हेंस माय डियर फ्रेंड, यू हैव टू मेक बोथ द देम कंपेरेबल, ओनली देन यू कैन कंपेयर. तो मुझे बता बेटा, क्या क्या दिया है आपने जीआर से? तो ये वाली लाइन आपको हेल्प करेगी. पॉइंट नंबर सी, उन्होंने कहा 3 फुल्ली पेड इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 ईच फॉर एवरी 5 शेयर्स हेल्ड एज बोनस शेयर्स आउट ऑफ प्री एक्विजिशन जनरल रिजर्व. तो क्या ये बात क्लियर होती है क्या? कहां से दिया ये? आउट ऑफ प्री एक्विजिशन जनरल रिजर्व. बेटा डिविडेंड कहां से दिया? डिविडेंड, डिविडेंड दिया आउट ऑफ प्री एक्विजिशन प्रॉफिट्स. सो वो P&L अकाउंट में हम एडजस्ट करेंगे. इज दैट ओके? सुनिए, अभी लीव अराउंड 10 लाइन्स and do one working note more. Iske liye related working note. Around 10 lines you have to leave and then you have to make one working note. Okay? Bonus shares issued. Bonus shares issued. The logic is very simple. You have to write down before bonus. Before bonus plus bonus is equal to, you shall say after bonus. Before bonus plus bonus is equal to what? After bonus. Can you please tell me what is before bonus? I'll say 5 plus 3 is equal to, can I not say 8? Now I already know that after bonus it is 240. So don't you think so? My bonus would be how much? 90 you said me, yes or no? Dear friend, this is the cross multiplication. I can say x1. What is x2? Ye bhi nikal ke rakho. Shares before bonus, kyunki dividend nikalne ke liye kaam aayega. So you say 150. Is that okay, beta? Now, Rasgulla bachcha, can we move on? Analysis of the profit. GR mein se beta main kya karunga? Less bonus issue. Bonus issue kitna beta? 90 hai na beta? Achha, 90 is the number of shares. So 90 into 10, bonus issue is 90 into rupees 10. वो अगर मैं चाहता तो इसमें भी कर सकते थे अपन, किसमें? फेस वैल्यू के रूप में. बट ठीक है, नंबर्स में भी किया तो मल्टीप्लाइड बाय जस्ट 10 एंड यू विल गेट हाउ मच? 900 इज द बोनस इश्यू बॉयज एंड गर्ल्स. इसके लिए नोट नंबर 1, ये माइनस किया तो कितना आएगा बेटा? 600. नाउ प्लीज कंपेयर विद द क्लोजिंग रिजर्व, जनरल रिजर्व 690. नाउ कैन आई कंपेयर? यस और नो? फर्स्ट योर कॉल इज दिस, वेदर कैन आई कंपेयर और नॉट? यस. So how much it shall be? It shall be 90 only in post. अब इसके अंदर कोई और bifurcation नहीं है, क्योंकि हमने साल के beginning में ही acquire किया है. Yes or no? तो पूरा का पूरा current year का जो GR है, that will go to the post. क्या ये बात सभी तक पहुंची क्या?
अब अगला बात करते बेटा पी एंड एल अकाउंट। मैं चाहूंगा कि आप मुझे हेल्प करो, पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस कितना है बेटा, प्लीज टेल मी व्हाट वाज द बैलेंस। 633,000, सो आई विल राइट डाउन 633,000। सावधान, इसमें से क्या दिया है, डिविडेंड। अगर डिविडेंड डायरेक्टली 10% ऑफ 240 निकाला कि फंस गए तुम, डिविडेंड अगर 10% ऑफ 240 निकाला कि फंस गए आप, क्यों फंस गए? हां जी, क्योंकि 240 इंक्लूड्स बोनस, बट डिविडेंड कौन से तारीख को दिया है, समवेयर इन द जुलाई, और बोनस का भी इशू किया है समवेयर इन द नवंबर, तो जुलाई में बोनस था ही नहीं, तो डिविडेंड देंगे कहां से जुलाई में? जुलाई में डिविडेंड दिया था तो दैट वाज बिफोर बोनस शेयर। इसके नीचे मैंने 10 लाइन छोड़कर एक वर्किंग नोट की थी, उस वर्किंग नोट में मैंने बिफोर बोनस बताया था। कितना है बेटा बिफोर बोनस, 150 आर द नंबर, सो 150 इंटू 10, यस और नो? सो कैन आई नॉट से लेस डिविडेंड? बेटा डिविडेंड क्या रेट से, एट द रेट ऑफ 10% है ना, डिविडेंड इज एट द रेट ऑफ 20%, यस 20%। सो कैन आई नॉट से डिविडेंड एट द रेट ऑफ 20% वुड बी हाउ मच? ये देखो इधर ध्यान से, 150 इंटू रुपीज 10, 150 इज नंबर, इंटू रुपीज 10 इज फेस वैल्यू, इंटू 20%, बताओ तो जरा कितना आएगा? हाँ जी, 300 लेस डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स एट द रेट ऑफ 11%, ये भी प्री में से माइनस होगा। सो बेटा 300 का 11% 33, यस और नो? सो बेटा फिगर कितना आया इनर कॉलम में, 300, सही है? किसके साथ कंपेयर करोगे, किसके साथ कंपेयर करोगे? क्लोजिंग बैलेंस देख के बता बेटा कितना क्लोजिंग बैलेंस है, व्हाट इज द पी एंड एल अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस? पी एंड एल अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस इज 810, सो डोंट यू थिंक सो आई हैव अर्न्ड द प्रॉफिट ऑफ 510 ड्यूरिंग द करंट ईयर? से यस, सही है? अब बेटा एकदम सावधानी से प्री एक्विजिशन प्रॉफिट निकालते वक्त इन दोनों को ही ऐड करना, नहीं तो सारे फिगर वापस दोबारा ऐड कर लोगे। सो लो बेटा अभी टोटल लो, सो 600 प्लस 300 आई गेस इट इज 900, इट इज 510, और ये कितना है 90। होल्डिंग शेयर, होल्डिंग शेयर कितना है बेटा 60%, होल्डिंग शेयर एट द रेट ऑफ 60%, और माइनॉरिटी कितना है, कितना है बेटा एट द रेट ऑफ 40%। चलो बताओ बेटा 900 का 60%, 540, और ये कितना आएगा 360, 510 का 60% कितना आ रहा बेटा 306, और ये कितना आएगा बेटा 204, और 90 का 60% 54, एंड दिस विल बिकम 36। इसमें से शेडेड पोर्शन कौन सा है, 540 इज द शेडेड पोर्शन, दिस इज द शेडेड पोर्शन, राइट? यू आर नाउ रिक्वेस्टेड टू कैलकुलेट व्हाट माइनॉरिटी इंटरेस्ट, सो लेट्स राइट डाउन वर्किंग नोट नंबर 4, माइनॉरिटी इंटरेस्ट, माइनॉरिटी इंटरेस्ट में बेटा फर्स्ट वन शेयर कैपिटल 2400 इंटू 40%, सही है बेटा? कितना आएगा 960, एड प्री एक्विजिशन रिजर्व, क्या आप मुझे बता सकते हो प्री एक्विजिशन रिजर्व कितने हैं? नन्हे मुन्ने बच्चों, यस, अगेन यू आर राइट, 360, एड पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व,
पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व, इसके अंदर ए बी, पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व ए और बी, कौन सा है? जनरल रिजर्व. एंड व्हाट इज द नेक्स्ट वन? अगेन यू आर राइट, पी एंड एल अकाउंट. बेटा जनरल रिजर्व और पी एंड एल अकाउंट, क्या फिगर बता सकते हो आप जनरल रिजर्व का? 36. और पी एंड एल अकाउंट का बेटा 202. आउटर कॉलम 204 है क्या? सो ये आएगा 240, सही है. टोटल ले लो बेटा 1560. दिस इज माइनॉरिटी इंटरेस्ट. आफ्टर माइनॉरिटी इंटरेस्ट व्हाट इज द नेक्स्ट वर्किंग नोट? सीओसी, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन. मैं चाहूंगा आप करो, मैं देखता हूं आप सही करोगे कि नहीं. याद रहती है कि नहीं आपको सारी चीजें? क्या बरखुरदार, क्या कहोगे आप मुझे? कुछ मूड में हो कि नहीं हो, बताओगे नहीं बताओगे? क्या करना चाहिए बताइए. सो सीओसी वर्किंग नोट नंबर 5, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट. यस बेटा बता कितना है कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट? ये तो चेंज नहीं होना है, ये बिल्कुल सही 1500 मुझे याद ही है. अब बताओ क्या करूं? माँ कसम जोरदार, माइनस प्री एक्विजिशन डिविडेंड. डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स माइनस नहीं करना. क्यों नहीं करोगे? क्योंकि वो थोड़ी ना मिलता है अपने को. वो कंपनी ने पेमेंट किया तो वो प्री में से माइनस हुआ, बट अपने को थोड़ी ना मिला, होल्डिंग को थोड़ी ना मिला. होल्डिंग को जितना मिला उसकी तो अकाउंटिंग होगी ना. तो इसलिए यहां से जब लेस करोगे प्री एक्विजिशन डिविडेंड, तो राजा बेटा कितना बताओगे इन द ब्रैकेट? नहीं बताओगे? डायरेक्टली आप मुझे बताइए डिविडेंड कितना दिया आपने? डायरेक्टली डिविडेंड कितना दिया? वो तो लेस किया था आपने, कितना किया था? हा 300 इंटू 60% 180 इज व्हाट यू आर गोइंग टू सब्सट्रैक्ट लेस शेयर कैपिटल. देखते हैं मेरे बच्चे अब क्या करते हैं, इधर क्या गुल खिलाते हैं. शेयर कैपिटल कितना लेस करूं बस मुझे ये बताओ. किसका किसका परसेंटेज लू? मतलब चलो मुझे फिगर वो क्लिक नहीं हो रहा, आप सही बता रहे हो कि नहीं. क्या किया आपने इन द ब्रैकेट, क्या लिखा? वेरी गुड, सो कीप इट अप. सो यू शुड ऑलवेज सब्सट्रैक्ट ऑन द बेसिस ऑफ क्लोजिंग नंबर ऑफ शेयर्स व्हिच आर हैविंग. सो इट वुड बी टेक्निकली 2400 इनटू 60%, in other words, working note number 2. How much it is that? 1440. Agreed? Less pre-acquisition profit. Beta holding ka pre-acquisition profit batao kitna hai? 540 is what we subtract and then you get goodwill or CR. What it is?
कैपिटल रिजर्व इज द कॉल, प्लीज चेक इफ इज राइट और नॉट. कितना है बेटा? 660. अगेन यू आर राइट, 660. तुम मुझे बताओ, इधर 1440 नहीं लेना ऐसा तुम बता रहे हो, मुझे बताओ आज के उनके शेयर कैपिटल में हमारा होल्डिंग कितना है? 60% है. तो मुझे 1440 माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि माय नेट असेट आर रिप्रेजेंटेड बाय 60% ऑफ देयर शेयर कैपिटल. सो इट वुड बी 1440. सो 660 आया बेटा जी, सीआर. यस, ऑलवेज रिमेंबर दैट यू वर्क ऑन विच फिगर्स, क्लोजिंग फिगर्स. इज दैट ओके? अब बेटा सीओसी के बाद में नेक्स्ट क्या वर्किंग नोट होगी अपनी? वेरी गुड बेटा, कंसोलिडेटेड रिजर्व्स एंड सरप्लस. कंसोलिडेटेड पीएनएल अकाउंट बनाओ बेटा. थोड़ा सा इधर मेरी बात सुन लीजिए. होल्डिंग का प्रॉफिट कितना है? होल्डिंग का पीएनएल अकाउंट क्लोजिंग बैलेंस 13005. ये दिया हुआ है आपको, ये देखो बेटा यहां पर दिया हुआ 1305. अब बेटा जी इसमें से पहले क्या लेस करेंगे आप? करेंगे ना क्या? वेरी गुड, प्री एक्विजिशन डिविडेंड. क्या आप मुझे बता सकते हो कितना है फिगर? 180 ये लेस हुआ, एग्रीड. ऐड करेंगे कितना? शेयर इन पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व, से यस. गुड, कितना है बेटा? 306. आर यू श्योर अबाउट इट? और भी कुछ करना बाकी है? क्या करना बाकी है? सो आई हैव टू सब्सट्रैक्ट यूआरपी. बिल्कुल सही, यूआरपी. यूआरपी इधर से क्यों सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं? नोट नंबर 3 में क्यों नहीं है? क्योंकि प्रॉफिट किसको हुआ है? होल्डिंग को. होल्डिंग को प्रॉफिट होने की वजह से यहां से लेस होगा, क्योंकि होल्डिंग को होने वाला प्रॉफिट का एडजस्टमेंट हम नोट नंबर 6 में करते हैं. जरा देख के बताओ बेटा कितना परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट है? आई एम नॉट गेटिंग योर पॉइंट. इट इज 25% प्रॉफिट ऑन कॉस्ट, यस और नो? और ऐसे कितने का माल है बेटा? 50,000, 50,000 ना? ओके. सो बेटा जी मैं क्या करूंगा, इधर लेस अनरियलाइज प्रॉफिट 50 इंटू कितना परसेंटेज है बेटा? 25 डिवाइड बाय 125. हैव यू अंडरस्टूड दिस? 50 इंटू 25 डिवाइड बाय 125. कैन आई हैव द फिगर? 50 इंटू 25 डिवाइड बाय 125. यस, यू से 10 इज वॉट आई हैव टू सब्सट्रैक्ट. ये समझ में आ रहा है क्या? नाउ 25 डिवाइड बाय 125, ये तो जान नहीं खा रहा ना आपके, ये तो क्लियर हो रहा है ना? जिनको नहीं समझ में आ रहा है देखो, सी प्लस पी इज इक्वल टू आई पी, लोडेड प्राइस. नाउ सी इज 100, पी इज 25. सर वाई सी इज 100? क्योंकि दे हैव सेट 25% ऑन कॉस्ट. जिसका परसेंटेज दिया जाए उसको 100 पकड़ो, परसेंटेज कॉस्ट का दिया हुआ है तो कॉस्ट को पकड़ा 100, प्रॉफिट आएगा 25, तो आईपी कितना आएगा? 125. जाहिर सी बात है जो 50 रुपए आपको दिए हुए हैं वो तुमको पता है सेलिंग प्राइस, क्योंकि ये स्टॉक है बोला है उन्होंने. तो जिस व्यक्ति के पास वो स्टॉक है उसने वो बाय किया होगा, उसने वो बाय किया होगा सामने वाले की सेलिंग प्राइस पर. सो 50 इज द सेलिंग प्राइस ऑफ द पर्सन हु सोल्ड इट. बराबर है ना? सो दैट इज द रीजन आई हैव टू टेक 50 इंटू 25 डिवाइड बाय 125. इन मेजॉरिटी ऑफ द प्रॉब्लम इट इज गोइंग टू वर्क लाइक दिस. इज दैट ओके? अब कितना आएगा बेटा जी आपका ये, जरा बताएंगे मुझे कितना प्रॉफिट आ रहा है? 1421. इज दैट व्हाट यू से? दिस इज अ कंसोलिडेटेड पी एंड एल अकाउंट. नाउ कैन वी कंस्ट्रक्ट द बैलेंस शीट? याद करो गांव वालों, ये बैलेंस शीट भी शेड्यूल 3 के फॉर्मेट में नहीं बना रहे अभी हम, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन देख रहे इसलिए देख रहे हैं. शेयर कैपिटल कितना लूं? होल्डिंग का सिर्फ कितना बेटा? होल्डिंग का शेयर कैपिटल, हां जी, 4000. फिर बेटा जी रिजर्व्स एंड सरप्लस, इसमें पी एंड एल अकाउंट अभी वर्किंग नोट में बनाया, कितना बनाया था बेटा? 1421. जीआर
जीआर होल्डिंग का कितना है, जीआर होल्डिंग का कितना है मेरे बच्चों, जीआर होल्डिंग का है, डोंट यू थिंक सो, 928। तो इन द ब्रैकेट कैन आई नॉट से 928 प्लस 50, वेरी गुड, कैन यू गिव मी द फिगर, हा 982 इज व्हाट यू से। जीआर के अलावा और कोई रिजर्व है क्या, सीआर, सीआर आया था देखो याद करो, वर्किंग नोट नंबर 5 सीओसी, कितना आया था बेटा सीआर, 6660। और कोई रिजर्व है क्या, नहीं। माइनॉरिटी इंटरेस्ट कितना है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट कितना है मेरे बच्चे, 1560। माइनॉरिटी के बाद में कौन सी लाइबिलिटीज है भाई, बिल्स पेबल, डिबेंचर्स वगैरह नहीं है, बिल्स पेबल बेटा ऐड करके बता मुझे, बिल्स पेबल ऐड करके डायरेक्टली फिगर बता, 204। बिल्स पेबल के बाद में क्रेडिटर्स 914, उसके अलावा कौन सा और, प्रोविजन फॉर टैक्स 400 इज व्हाट यू से, एनीथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम दैट, अदर प्रोविजंस, अदर प्रोविजंस कितना है बेटा, 82। और कुछ, शाबाश। क्या हम असेट साइड की तरफ रुक कर सकते हैं क्या, असेट साइड बताओ बेटा क्या क्या है, प्लांट एंड मशीनरी बोलो बेटा कितना है, 4991। नेक्स्ट, फर्नीचर एंड फिटिंग्स 913। नेक्स्ट, स्टॉक, सो कैन आई नॉट से इन द ब्रैकेट स्टॉक का 983 प्लस 786 माइनस 10। वाई माइनस 10, बिकॉज दैट इज यूआरपी, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, कितना आ रहा बेटा, 1759, वेरी गुड। फिर अगला कौन सा है बेटा जी, डेटर्स, बताओ बेटा डेटर्स कितना आएगा, कितना बेटा, 1382। नेक्स्ट, 1383 इज व्हाट यू से। नेक्स्ट, बिल्स रिसीवेबल 215। नेक्स्ट, कैश एंड बैंक बैलेंस बोल बेटा, 512। एडिशन किया लाइन बाय लाइन, और कुछ है, सन्ड्री एडवांसेस कितना है बेटा, कितना बता रहा है, 450। और कोई आइटम है क्या बचा हुआ, सारे लाइन बाय लाइन आपने ऐड किए, चेक करो अगर ये टैली हो रहा है क्या बैलेंस शीट, प्लीज चेक इफ द बैलेंस शीट टैलीज। बताओ कितने पे टैली हो रहा है, 1000 10223 223 मैच हो रहा है ना। चलो तो आपका भी बेसिक कॉन्सेप्ट क्वेश्चन सारे हो गए, मतलब अब आपको क्या करना है, होल्डिंग में स्टैंड अलोन क्या करती है, फिर उसका इंपैक्ट इधर क्या आता है, ये सारी चीजें तो क्लिक हो गई है कि चल क्या रहा है, होल्डिंग होता क्या है। देखो अब जब हम वर्कबुक में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो शुरुआत के कुछ क्वेश्चंस आपके लिए वापस रिपीटेशन जैसे होंगे, मतलब वो थोड़े से सिमिलर लाइंस पर ही है। मैं आपको कारण बताता हूँ, डायरेक्टली एडवांस प्रॉब्लम पे जाना मुझे सही नहीं लगता, इवन इन वर्कबुक, एग्रीड। तो आप थोड़ी सी देर के लिए वर्कबुक के साथ यूज टू हो जाओगे, उसके बाद में विल इंक्रीज आर स्पीड।
So for some time we are again going to do the same type of a questions, क्योंकि इससे अपने concepts और एक बार strong भी हो जाएंगे repetition से, और then we'll improve our speed slow and steadily. Is that okay? So can we now start solving in workbook? अभी तुम comfortable हो गए ना? Format कैसे होता है working note 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 हो गया? चलो बताओ first working note क्या होती है? Date of acquisition. Working note number 2, shareholding pattern. Working note number 3, analysis of profit. Working note number 4, minority interest. Working note number 5, cost of control. Working note number 6, consolidated P&L account. अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर कोई abnormal item आया तो क्या करोगे? पहले उसको reverse करेंगे और फिर distribute करेंगे profit, अगर in between the year acquisition है तो, और जिस पीरियड से रिलेटेड है उस पीरियड में उसको एडजस्ट करेंगे. रिवैल्यूएशन रिजर्व की एडजस्टमेंट कौन से पीरियड में होती है? प्री या पोस्ट? प्री, बराबर है. और उसके ऊपर का डेप्रिसिएशन कहां पे एडजस्ट होता है? पोस्ट. क्या डेप्रिसिएशन हमेशा एक ही साल का होता है या मल्टीपल ईयर्स का भी हो सकता है? मल्टीपल ईयर्स का एक साथ हो सकता है. क्यों? क्योंकि वो डेप्रिसिएशन स्टैंड अलोन में एडजस्ट होती ही नहीं है, और क्योंकि हम प्री से कैलकुलेट करते हुए डेप्रिसिएशन निकालते हैं तो जाहिर सी बात है आपको पूरे पीरियड का डेप्रिसिएशन देना होता है. गुड. इसके आगे अगर हम थोड़ा सा और बढ़े तो मुझे एक बात बताओ, जब भी आप बोनस के एडजस्टमेंट करोगे या अच्छा चलो पहले डिविडेंड की पूछ लेता हूं, डिविडेंड के एडजस्टमेंट करोगे, सो अगर एक फिगर आपको दिया हुआ है बिफोर बोनस, बिफोर डिविडेंड इन दी एडजस्टमेंट, बिफोर बोनस या बिफोर डिविडेंड जनरली एडजस्टमेंट में दिए जाते हैं ये फिगर्स. प्री एक्विजिशन रिजर्व इतना था मगर बोनस उसके बाद में दिया, प्री एक्विजिशन रिजर्व इतना था मगर डिविडेंड उसके बाद में दिया. जो बैलेंस शीट होती है फाइनल उसमें ये फिगर ऑलरेडी एडजस्टेड होते हैं, तो इसको मैं प्यार से क्या बोलता हूँ? आउट ऑफ द बैलेंस शीट एडजस्टमेंट. तो आप क्या करोगे? पहले इनर कॉलम में इसको एडजस्ट करके फिर क्लोजिंग बैलेंस के साथ कंपेयर करोगे हमेशा टू कैलकुलेट द प्रॉफिट एंड देन डिस्ट्रीब्यूट इट. वेरी गुड, याद आ रही है बातें. अच्छा बच्चों मुझे एक बात बताओ, अगर डिविडेंड प्री एक्विजिशन में से होता है तो क्या करना पड़ता है? डिविडेंड प्री एक्विजिशन में से होता है तो क्या करना पड़ता है? इन्वेस्टमेंट में से लेस. अगर उन्होंने पी एंड एल अकाउंट में किया होगा तो क्या करना पड़ेगा? पी एंड एल अकाउंट में से लेस और इन्वेस्टमेंट में से भी लेस. बात पहुंचती है आप तक? गुड. बच्चों कुछ चीजें और समझाओ मुझे. बेटा जी अगर डिविडेंड के बारे में मैं कहूं तो कंफ्यूजिंग एरिया है क्या इन टर्म्स ऑफ व्हाट? कि सब्सिडरी के लिए स्टैंड अलोन में वो फ्री रिजर्व में से दिया गया है, हमारे लिए वो प्री एक्विजिशन है, तो हम हमेशा क्या कोशिश करेंगे? प्री एक्विजिशन पीरियड से रिलेटेड डिविडेंड वी आर गोइंग टू एडजस्ट इट इन प्री एक्विजिशन प्रॉफिट. रूल नंबर 1 कल का, एनी डिविडेंड विच इज फॉर द करंट ईयर विल बी एडजस्टेड इन पोस्ट एक्विजिशन. बट अगर पोस्ट एक्विजिशन सफिशियंट नहीं है तो हम किसका उपयोग करेंगे? प्री एक्विजिशन. समझ में आई बात? धन्य. सो गुड, दैट पार्ट इज डन. डन डन डन. बेटा मुझे एक और बात बताओ, जब हम स्टॉक के एडजस्टमेंट सीख रहे थे तो स्टॉक के एडजस्टमेंट में मैंने कैसे सिखाया आपको? आपको क्या देखना है? अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम ट्रांजेक्शन, ऐसा कोई लॉजिक देखना है या डायरेक्टली सोचना है किसने किसको बेचा है? सब्सिडरी ने एचओ को बेचा है तो जल्दी से सब्सिडरी को प्रॉफिट हो, मगर नोट नंबर बताओ जल्दी से. 3, जनरली कौन सा पीरियड लेना है? जनरली सब्सिडरी आ गया मतलब प्री पोस्ट, पीरियड कौन सा लूं? प्री लूं पोस्ट लूं? कल बताया था मैंने प्रॉफिट का, और बोला भी था नलायक को घर पे रिवाइज करके आना, और ये भी बोला था कि लिखते जाओ पॉइंट्स नलायकों पर. बिल्कुल नहीं याद आ रहा. इट शुड बी सब्सट्रैक्टेड फ्रॉम पोस्ट इफ नथिंग इज सेड. जनरली द अनरियलाइज्ड प्रॉफिट शुड बी सब्सट्रैक्टेड फ्रॉम पोस्ट. बात समझ में आई क्या? अच्छा दूसरी एक बात बताओ, अगर होल्डिंग ने सब्सिडरी को बेचा जैसे इस प्रॉब्लम में हुआ तो प्रॉफिट किसको होगा? होल्डिंग को. कौन सी वर्किंग नोट नंबर? वर्किंग नोट नंबर 6. और ये सारी चीजें हमको किसमें से लेस करनी पड़ती है? स्टॉक में से लेस होगी. इज दैट ओके? फिर हमने कुछ एडजस्टमेंट भी देखे, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर भी देखे इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई. मुझे लगता है वो काफी है. अब हम मतलब उस चीजों में पक्के हो गए. अब वापस एक थोड़ी सी बेसिक प्रॉब्लम्स हम लेना शुरू करेंगे बट इन वर्कबुक कंसेप्ट. इज दैट ओके? सो लवली पीपल, बिगिन विद द स्टोरी. यू आर ऑल इन्वाइटेड टू क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ योर टेक्स्ट बुक. A limited holds 80% of the share capital. बधाई हो. Examiner दयालु है, खुद ही बता दिया 80%.
A Limited holds 80% of the equity share capital of B Limited, which was acquired on 31st December 2010, when the later company had a credit balance on P&L account of 15,000. बेटा कितने का बैलेंस था? 15,000. मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि ये बैलेंस शीट डेट कौन से तारीख की है? ये बैलेंस शीट डेट कौन से तारीख की है? 31st December 2011. बेटा जब एक्वायर किया था तब कितना था P&L अकाउंट का बैलेंस? 15,000. बेटा अभी जाकर देखो बी लिमिटेड का क्लोजिंग बैलेंस कितना है P&L अकाउंट का? 10,000 दिख रहा है. अरे वाह, ये रहा 10,000. मैं ऑफिस से पूछ रहा हूं कितना था बेटा ओपनिंग बैलेंस? 15,000. क्लोजिंग कितना है? 10,000. क्या बता सकते हो क्या कांड हुआ था? बेटा जब एक्वायर किया था तब 15 था और क्लोजिंग अगर 10,000 है इसका मतलब प्रॉफिट का बैलेंस कम हो रहा है. दैट मींस देयर वाज अ लॉस ऑफ 5,000. सो इन द पोस्ट एक्विजिशन पीरियड यू आर गोइंग टू शो लॉस ऑफ 5,000 एंड इन द प्री एक्विजिशन पीरियड यू आर गोइंग टू शो 15,000 एज प्रॉफिट. इंटरेस्टिंग. सो दिस इज वन थिंग विच यू आर गोइंग टू लर्न इन दिस प्रॉब्लम. इन पोस्ट एक्विजिशन पीरियड देर वुड बी लॉस ऑफ 5,000 एंड इन द प्री एक्विजिशन पीरियड देर वुड बी अ प्रॉफिट ऑफ 15,000. मूविंग ऑन, जनरल रिजर्व कितना था बच्चों? 20,000. बेटा क्लोजिंग बैलेंस जीआर का कितना है? 30,000. क्या हुआ है? बढ़ गया तो पोस्ट एक्विजिशन पीरियड में आएगा 10,000. वेरी गुड. स्टॉक हेल्ड बाय ए लिमिटेड इंक्लूड 5,000 फॉर गुड्स सप्लाइड बाय बी लिमिटेड. ये किसने सप्लाई किया? बी लिमिटेड. बी लिमिटेड कौन है? सब्सिडरी कंपनी. अच्छा, एट अ प्रॉफिट ऑफ 20% ऑन सेलिंग प्राइस. हाईलाइट द वर्ड 20% ऑन सेलिंग प्राइस. बेटा 5,000 इज हेल्ड बाय ए लिमिटेड. इट मींस बी ने जितने में बेचा होगा उतना ही प्राइस में उन्होंने दिखाया होगा. तो बेटा 5,000 इज सेलिंग प्राइस फॉर बी लिमिटेड. सो योर प्रॉफिट विच इज अनरियलाइज्ड इज 5,000 इनटू डायरेक्टली 20%. इट विल नॉट बी 20 डिवाइड बाय 120, क्योंकि अगर ऑन कॉस्ट होता तो 20 डिवाइड बाय 120 आता. ऑन सेलिंग प्राइस है तो 5,000 इंटू 20%. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब क्वेश्चन ये आता है, लोचा ये आता है कि कहां पे एडजस्ट करूं? बी लिमिटेड में. अब बी लिमिटेड में तो दो कॉलम, प्री पोस्ट. कौन से कॉलम में? पोस्ट. पोस्ट में ध्यान रखना पहले ही लॉस था 5,000 और इस बार वापिस ही नेगेटिव आएगा तो इस बार लॉस और बढ़ जाएगा और लॉस बढ़कर हो जाएगा 6,000, क्योंकि जो प्रॉफिट आपने दिखाया था वो प्रॉफिट था ही नहीं, है ही नहीं कंसोलिडेटेड के स्टेटमेंट के हिसाब से. सो आप क्या करोगे, 1,000 को जब रिवर्स करोगे प्रॉफिट को, इसका मतलब आपका लॉस 5,000 से बढ़कर 6,000 हो जाएगा. क्या मेरी बात पहुंची आप सभी लोगों तक? आगे बढ़ते बेटा. फ्रॉम द फॉलोइंग बैलेंस शीट प्रिपेयर कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट एज एट 31st December 2011. इक्विटी शेयर कैपिटल. बेटा क्या बी लिमिटेड का शेयर कैपिटल आ सकता है क्या? नहीं, सिर्फ किसका आता है? ए लिमिटेड का. फिर बेटा जी कैपिटल रिजर्व, जनरल रिजर्व, P&L अकाउंट, क्रेडिटर्स. क्रेडिटर्स क्या करेंगे? लाइन बाय लाइन ऐड. बिल्स पेबल लाइन बाय लाइन ऐड. फ्री होल्ड प्रॉपर्टी लाइन बाय लाइन ऐड. इन्वेस्टमेंट क्या हो जाता है? कैंसल. स्टॉक लाइन बाय लाइन ऐड और ऐड कर क्या करेंगे? यूआरपी लेस. और यूआरपी मेरे हिसाब से कितना था? 1,000. अनरियलाइज प्रॉफिट लेस करेंगे. डेटर्स लाइन बाय लाइन ऐड. कैश लाइन बाय लाइन ऐड. इज दैट ओके? सो चलिए मेरे बच्चों, प्यारे प्यारे बच्चों, मैं आपको लिए चलता हूं. यस, शेयर होल्डिंग पैटर्न बेटा. ए लिमिटेड डेट ऑफ एक्विजिशन दिया हुआ है 80% एंड 20%. बी क्विक, ये तो दिया हुआ है ना. फर्स्ट वर्किंग नोट, डेट ऑफ एक्विजिशन और शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने कंबाइन कर दिया, सही है? डेट ऑफ एक्विजिशन और शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने क्या कर दिया? कंबाइन कर दिया, चलेगा? वर्किंग नोट नंबर टू क्या हो रही है यहां पे? क्लासिफिकेशन ऑफ प्रॉफिट, सही है? क्लासिफिकेशन ऑफ प्रॉफिट बेटा. बेटा मुझे कॉलम की हेडिंग बताओ, नीचे कोई नहीं देखेगा, सब लोग ऊपर बताएंगे. कॉलम की हेडिंग बताओ. प्री में कितने कॉलम बनेंगे? एक. पोस्ट में कितने बनेंगे? दो. क्यों दो?
जीआर भी है और पी एंड एल अकाउंट भी है, और जीआर जीआर में ऐड होगा और पी एंड एल अकाउंट पी एंड एल में, इज दैट ओके? चलो पहले मुझे हेल्प करोगे बेटा, घाई नहीं है इसमें, लेकिन ये घाई नहीं है क्योंकि सब कुछ प्रिंटेड है, घाई नहीं, मुझे आपका लॉजिक्स देखने स्ट्रांग है कि नहीं। सो पहली चीज यदि मैं लिखूं इधर जनरल रिजर्व, जरा देख के बताओ जनरल रिजर्व प्री एक्विजिशन का कौन सा है, और मुझे एडजस्टमेंट के साथ में बताओगे कि कहां पे लिखा हुआ है वो। स्टार्टिंग के पैराग्राफ में लिखा है, वेरी गुड। और जनरल रिजर्व कितना है? 20,000, वेरी गुड। सो जनरल रिजर्व मैंने लिखा 20,000। बेटा क्लोजिंग कितना है, कहां पे लिखा है ये भी बताओगे। बैलेंस शीट में लिखा है जीआर, कितना क्लोजिंग फिगर है? 30,000। तो ओपनिंग 20,000 था, क्लोजिंग 30,000 है, एग्रीड? सो करंट ईयर में कितना कमाया? 10,000। हम इनर कॉलम में एडजस्टमेंट कब करते हैं? व्हेन देयर इज आउट ऑफ बैलेंस शीट एडजस्टमेंट आउट ऑफ प्री एक्विजिशन रिजर्व। से यस, ऐसी कोई एडजस्टमेंट नहीं, तो एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं। हम डायरेक्टली कितना लिखेंगे बेटा जी? 10,000, सही जवाब। तो लिख लीजिए ये 20,000 और 10,000। आगे बढ़े बेटा, जीआर के बाद में नेक्स्ट आइटम के बारे में बताया मुझे, कौन सा नेक्स्ट आइटम है? पी एंड एल अकाउंट, मैंने लिखा पी एंड एल अकाउंट। कैन यू प्लीज गिव मी प्री एक्विजिशन प्रॉफिट एंड वेयर इट इज रिटर्न, बोथ द थिंग्स। फर्स्ट पैरा 15,000, ऑल राइट। सो मैंने लिखा 15,000। बेटा व्हाट इज द क्लोजिंग बैलेंस एंड वेर इट इज रिटर्न इन द बैलेंस शीट एंड इट इज रिटर्न एज हाउ मच? 10,000। बेटा 15,000 की चीज 10,000 की हो गई, तो क्या हुआ, ऐसा क्या लफड़ा हुआ? तो 5,000 का नुकसान हुआ होगा हमें। सो आई विल राइट डाउन 5,000 नेगेटिव फिगर। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? फिर बेटा किसने किसको माल बेचा, किसने किसको माल बेचा, देखकर बताओ मुझे। सब्सिडरी ने होल्डिंग को, तो प्रॉफिट किसको हुआ? बी लिमिटेड को। बी लिमिटेड को प्रॉफिट होगा तो एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट में एडजस्ट होगा। जनरली यूआरपी कहां पे एडजस्ट होता है? पोस्ट एक्विजिशन में, अनलेस एंड अंटिल डेट इज गिवन टू यू। सो बॉयज एंड गर्ल्स, आई विल से लेस स्टॉक रिजर्व इन द पोस्ट एक्विजिशन पी एंड एल अकाउंट, आई विल से आई विल सब्सट्रैक्ट नेगेटिव 1,000। डू यू ऑल एग्री? अभी 1,000 कैसे आया, इन द ब्रैकेट लिख लो 5,000 इंटू 20%। 20% ही है ना बेटा, है ना? 5,000 इंटू 20%, 20% प्रॉफिट था ऑन सेलिंग प्राइस। सब्सट्रैक्ट किया बेटा, टोटल बताओ 20,000 प्लस 15,000 कितना है? 35,000। एंड 5,000 और 1,000 दोनों नेगेटिव, इज नेगेटिव 6,000 एंड 10,000। हे बॉयज एंड गर्ल्स, हे बॉयज एंड गर्ल्स, 35,000 का आपका होल्डिंग का शेयर कितना है? 80%। मैं हर बार बोलता शेडेड पोर्शन, शेडेड पोर्शन लिखते वक्त समझ में नहीं आता था कि कैसे बताऊं, कि मेरा ब्लैक बोर्ड था। शेडेड पोर्शन इस तरीके से होता है 28,000। इसको हमेशा थोड़ा सा ऐसा ये करके रखो, मतलब आपको आदत लगेगी कि ये प्री एक्विजिशन विल डेफिनेटली गो इन सीओसी, एग्रीड? और बेटा जी बाकी का पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस कितना आएगा, सोच के बताओ। पी एंड एल अकाउंट का कितना आएगा? 6,000 का 80% नेगेटिव कितना आ रहा है? 4,800 नेगेटिव, एग्रीड? और जीआर कितना आएगा बेटा? 10,000 का 80% इज 8,000। एंड माइनॉरिटी इंटरेस्ट 7,000, 1,200 नेगेटिव एंड 2,000 पॉजिटिव, इज दैट ओके? बेटा अगर मैं आपसे ये बताऊं कि ये जो नीचे वाली लाइन होती है ना, सुन रहे क्या तू, ये जो नीचे वाली लाइन होती है ना, ये कहां पे जाती है? ये कहां पे जाती है? माइनॉरिटी में। ये एज इट इज ऐड होती है माइनॉरिटी में, है ना? सो ये जाती है माइनॉरिटी में। बेटा ये कहां पे जाएगा? कंसो पी एंड एल अकाउंट। और ये कहां पे जाएगा? जीआर का जीआर में बैलेंस शीट, जीआर बैलेंस शीट। डू यू ऑल एग्री? चलिए गुड, कंप्लीट किया आपने यहां तक। फिर नेक्स्ट वर्किंग नोट कौन सी बनाते हैं? अच्छा इधर सीओसी बनाया मैंने, सॉरी इधर मैंने हर बार सीओसी बनाया, ये पता नहीं समहाउ मैंने शायद वो इसके फॉर्मेट से मैं आपको ले गया, कौन से, जिस तरीके से मैंने थ्योरी दी है, बट हम हमेशा सीओसी पहले बनाएंगे। एनीवेज इसमें ऊपर नीचे हुआ तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, ओके? तो हम वहां पे पहले वर्किंग नोट बनाते थे 5 में, अभी यहां पर हम कौन सी बनाएंगे 4 के लेवल पर, सीओसी कॉस्ट ऑफ कंट्रोल। तो बताओ मुझे बताओ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना है? वेरी गुड, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इज 1,20,000, बिल्कुल सही। लेस क्या करेंगे? लेस
share in net assets of subsidiary. I hope you understand why I have used the word net asset of the subsidiary, because net asset of the subsidiary, lecture 1 of the holding company, I said you, is represented by asset minus liability, is also represented by share capital plus reserves and surplus. So net assets of the subsidiary company as on the date of acquisition, highlight the word as on date of acquisition. अब ये इंपॉर्टेंट कैसे हुआ, इसीलिए तो शेयर कैपिटल एज ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन का लेना, और क्या लेना, आपके प्री एक्विजिशन रिजर्व भी एज ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन के लेने, सही है कि नहीं है? डन डन डन। आज हमने बोनस शेयर की एक प्रॉब्लम ली थी जहां पे हमने क्लोजिंग फिगर लिए थे, वो ऐसा क्यों लिया था वो धीरे धीरे समझ में आने लगेगा, बट शेयर कैपिटल ध्यान रहे आगे से भी, जो आपका क्लोजिंग बैलेंस है शेयर कैपिटल का उसका 80% आपने डायरेक्टली लेना है, इज दैट ओके? सो बताया बेटा मुझे कितना है शेयर कैपिटल 80,000 and pre-acquisition profit 28,000, outer column 1,08,000. Can I have the figures please? 12,000 I guess. Yes or no? And it is goodwill or CR? It is goodwill. 12,000. Okay. उसके बाद में क्या बनाएंगे बेटा जी, minority बनाएंगे? So come down to the minority. Can you please tell me, पहले क्या लेना है? Share capital. Share capital कितना है बेटा total उनका? Subsidiary का share capital कितना है? 1,00,000 का 20%, 20,000. अच्छा फिर reserves, उसमें pre-acquisition reserve. देख के बताओ बेटा analysis of profit में pre-acquisition reserve. Please go and check. Yes बेटा? 7,000. अच्छा post-acquisition reserve बेटा. Check करके बताओ कितना है? P&L अकाउंट और GR, P&L अकाउंट लॉस है 1200, P&L अकाउंट लॉस है, मुझे याद आ रहा है 1200 इज लॉस, चेक करो ये 1200 का इंपैक्ट इधर गया, और GR में कितना है बेटा 2000 है शायद से, 10,000 टोटल था, 8,000 वाज ऑफ होल्डिंग एंड दिस इज 2000, गेट मी द टोटल ऑफ माइनॉरिटी 27,800. Yes, boys and girls, next item. क्या बोल रहे बेटा? Conso P&L account. So let's prepare consolidated P&L account. What is the P&L account of holding company? Please check and let me know. Yes, बेटा? 40,000 is what you say. बेटा, what is the post acquisition P&L account? I believe it is a loss, -4,800. So I say -4,800. What is the total? 40,000 minus 4,800. कितना आ रहा है? How much बेटा जी? 35,200. Is that okay? If you have done till this point, shall we move on? Can we now frame the balance sheet? Balance sheet अब हम schedule 3 के हिसाब से ही करेंगे. So, पहला आइटम क्या आएगा? शेयर होल्डर्स फंड, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज एंड देन शेयर होल्डर्स फंड. शेयर होल्डर्स फंड में शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल नोट नंबर 1. ए बच्चों छोड़ो ना, मुझे बताओ ना किसका लेने का, हमेशा होल्डिंग का. सो जाएंगे नोट नंबर 1 में. कम डाउन टू द नोट नंबर 1. यह आए नोट नंबर 1 में, ऑथोराइज लिखना पहले, और फिर इश्यूड सब्सक्राइब्ड एंड पेड अप, उसमें 50,000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 ईच फुल्ली पेड अप. प्लीज चेक अप, क्या उनका 5,00,000 का इक्विटी शेयर कैपिटल है क्या? होल्डिंग का इक्विटी शेयर कैपिटल 5,00,000 है क्या? यस. सो हाउ मच इट टर्न्स आउट टू 5,00,000. बॉयज एंड गर्ल्स, टेक दिस 5,00,000 एंड वेयर डू यू प्रेजेंट दिस 5,00,000? Share capital. Now, what is the next one? Reserves and surplus. Note number 2. Come down to the note number 2. Reserves and surplus mein beta P&L account aayega, GR aayega. Agreed. CR isme aaya nahi tha, aaya tha goodwill. So, aaiye beta ji, reserves and surplus. First one. Conso P&L account. Capital reserve bhi hai kya limited mein? Check karo. Capital reserve. Kitna hai beta capital reserve? 1,20,000. General reserve कितना है? I want to understand it from you. Final figure चाहिए. General reserve का final figure जो balance sheet में incorporate होता है.
और इन द ब्रैकेट वर्किंग भी बताओ. यू आर अगेन राइट 1,08,000, 1 लाख प्लस कितना है बेटा जीआर पोस्ट एक्विजिशन का 8,000. सो द टोटल बिकम्स 1,08,000. 1 लाख प्लस 8,000, यू आर एब्सोल्युटली राइट एंड टोटल इज 1,08,000. सही है बेटा. कंसो पी एंड एल अकाउंट के हिसाब से उनका पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस कितना आ रहा है 35,200. सो कंसो पी एंड एल अकाउंट के हिसाब से हमने लिखा 35,200. गेट मी द टोटल 263,200 आ रहा है. जीवन में कुछ काम खुद से ही करने पड़ते हैं, उनमें से एक काम है टोटल लेना. तो जो नलायक टोटल खुद नहीं ले रहे, टोटल लेना शुरू करें. चलिए बरखुरदार 263,200 आ जाने के बाद में हमने लिखा यहां पर 763,200 आएगा आउटर कॉलम में, टोटली तो लेनी है. फिर नेक्स्ट बताइए रिजर्व्स एंड सरप्लस के बाद में सी. मैंने बताया था शेयर होल्डर्स फंड के नीचे और नॉन करंट लाइबिलिटी के ऊपर एक आइटम आता है जिसका नाम क्या है माइनॉरिटी. तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट बताइए मुझे कितना है 27,800. एग्रीड. चलिए नेक्स्ट पॉइंट बताइए. यस ड्यूड नॉन करंट लाइबिलिटी कोई नहीं है. सो आई विल राइट डाउन करंट लाइबिलिटीज. करंट लाइबिलिटी में क्या क्या है ट्रेड पेएबल ए लिमिटेड कितना है बेटा जी 149,700. दूसरा बी लिमिटेड 36,000. सो टोटल कितना आ जाएगा 185,700 आएगा क्या ट्रेड पेएबल ए लिमिटेड एंड बी लिमिटेड 185,700. ट्रेड पेएबल के बाद में नेक्स्ट आइटम बताओ बिल्स पेएबल अदर करंट लाइबिलिटीज में बिल्स पेएबल ए लिमिटेड एंड बी लिमिटेड गिव मी द फिगर प्लीज 21,300 एंड 7,400. सो आउटर कॉलम फिगर इज 28,700. व्हाट इज द टोटल बॉयज एंड गर्ल्स 10,05,400. बिल्कुल सही. असेट साइड में बेटा नॉन करंट असेट, नॉन करंट असेट्स में फिक्स्ड असेट, फिक्स्ड असेट में टेंजिबल और इनटेंजिबल. टेंजिबल में कौन से है फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज ए लिमिटेड कितना है बेटा 2,45,500 और बी लिमिटेड का कितना है 23,000. सो व्हाट इज द आउटर कॉलम टोटल 268,500. अब क्या लिखना है इनटेंजिबल. सो आई विल राइट डाउन इनटेंजिबल गुडविल अराइजिंग ऑन कंसोलिडेशन हाउ मच इज दैट 12,000. गिव मी द नेक्स्ट फिगर. यस बेटा करंट असेट्स कैन आई हैव द फिगर प्लीज. इन्वेंट्रीज हाउ मच ए लिमिटेड 413,000. सॉरी अच्छा सॉरी पहले बी लिमिटेड दिखा मैंने 1,23,000 प्लस कितना है मेरे से गलती हो गई 414 आ रहा है ना माइनस 1,000 नीचे करना है अपने ने माइनस 1,000 एंड दिस इज बिकम 5,36,000. इज दैट ओके. सो तुम 413 आफ्टर सब्सट्रैक्टिंग 1,000 बोल रहे थे. ओके ऑल राइट 1,000 is URP. You have to subtract that. Yes or no? Done. What is the next item, friends? Inventories ke baad mein next item. Debtors. Can I have the debtors ka figure? A limited. 87,000. Next, B limited. 37,400. And कैश एंड कैश इक्वलेंट कितना है बेटा 64,500. सो द टोटल टर्न्स आउट टू 10,05,400. ओके
बेटा अभी इस वर्कबुक के क्वेश्चन के बाद come down to the minority interest. I want to give you an important note. Working note number 4, minority interest. बेटा minority interest का आप मुझे जरा बताएंगे क्या क्या चीजें आपने लिखी. शेयर कैपिटल कितना लिखा बेटा? यू सेड 20,000, देन प्री एक्विजिशन 7,000 एंड देन देर वॉज अ लॉस 1200. सॉरी, here it was there was a loss 1200 and GR was how much? 2000. And what is the figure? 27,800. This was positive. Okay, now what is the point which I want to explain you is, agar ye 27,800 positive hai isliye theek hai, aage chalkar agar ye figure negative hone lag jaye, kyunki aisa ho sakta hai ki some of the subsidiary company might incur huge losses. Some of the subsidiary companies might incur huge losses in which minority interest might become negative. Minority interest might become negative. So if the minority interest becomes negative in that case, never ever show minority interest as negative. In that case, minority share of loss, whatever is the negative figure coming, is adjusted in conso P&L account note number 6. So the share of loss of a minority, if it exceeds the minority interest and minority interest starts becoming negative, so then you cannot say it is receivable from minority, because the liability of the minority, the shareholders, is only limited to the face value of the share. So nothing is receivable from them. So even if there is a loss and it becomes negative, it should be adjusted in holding share of profit, that is in conso P&L account note number 6. Have you got this point? So when you have adjusted the loss, in future suppose the subsidiary company turns out the corner and start earning the profit, it starts earning the profit, in that case, when it starts earning the profit, in that case, first before you transfer any money to the minority, first you are going to recover the subsidiary losses which they have borne. Subsidiary ne minority ke loss ko bear kiya tha na apne isme, to pehle usko recoup karenge, फिर उसके बाद में माइनॉरिटी को देना शुरू करेंगे. हैव यू अंडरस्टूड? सो शैल वी राइट डाउन द नोट? ओके, सो लिखिए इफ, यहीं पर इफ माइनॉरिटी इंटरेस्ट टर्न्स आउट टू बी नेगेटिव एडजस्ट सच नेगेटिव इंटरेस्ट. ध्यान रहे, बीच वाला नेगेटिव 1200 की बात नहीं कर रहा हूं मैं, फाइनल फिगर बात कर रहा हूं, जो 27,800 है ना वो नेगेटिव हो गया. एडजस्ट सच नेगेटिव फिगर इन होल्डिंग कंपनीज शेयर, कंपनी शेयर, दैट इज नोट नंबर 6 कंसो P&L अकाउंट. That is note number 6 conso P&L account. Is that okay? आगे की चीज लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो एग्जाम में आना लगभग लगभग मुश्किल है, कि पहले आपका नेगेटिव भी हो गया माइनॉरिटी इंटरेस्ट, फिर रिकूप भी करना है, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है. तो बट ये ध्यान में रखना कि रिकूप करना रहा तो कहां से रिकूप करेंगे? पहले जो माइनॉरिटी का नेगेटिव एडजस्ट किया है उनके कंसो P&L अकाउंट में, पहले उधर एडबैक करेंगे. जब भी फ्यूचर में प्रॉफिट होगा तब उतने एक्सटेंट तक एडबैक करेंगे, और उसके बाद में जितना भी प्रॉफिट है वो बांटेंगे. ठीक है, किसके बीच में? माइनॉरिटी और होल्डिंग के बीच में. क्या मेरी बात आप तक पहुंच रही है सही से? चले भी आ गया. सो बॉयज एंड गर्ल्स, लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 2 एंड वी आर गोइंग टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर 2 बोथ टुगेदर इन द वर्कबुक. ऑलराइट, मैं मेरी शीट भूल के आ गया हूं. कैन समबडी गिव मी द शीट क्वेश्चन बैंक? हाँ, इफ समबडी कैन गिव मी द क्वेश्चन बैंक. ओके, ऑलराइट. द
The following are the summarized balance sheet of H Limited and S Limited as at 31st March 2012. Share capital of rupees 10 each. Reserves, balance of profit and loss account on 1-4-2011. Please highlight the word on 1-4-2011. Have you underlined 1-4-2011? Balance sheet the 31st March ki. Nalayak Nithalle examiner ne adjust kar nahi diya aapko final P&L account. Agreed? Profit for the year diya, uske niche. Or creditors, non-current assets, share in S Limited and cash at bank. H Limited acquired 80% of the shares in S Limited on 1st October 2011. Matlab current year mein, saal ke beech mein acquire kiya, to 6 months is pre and 6 months is post. Included in the assets of H Limited, there is rupees 30,000 of loan to S Limited, shown as creditor in S Limited. Sundry asset of S Limited include furniture and fittings of 40,000 to be revalued at 50,000, being over depreciated as at 1st October 2011. Please highlight the word. Please highlight the word as at 1st October 2011. अब यहाँ पर lucky go round, उन्होंने date नहीं दी है, तो directly उन्होंने बताया जो 40,000 की चीज है बस उनको रिवैल्यू करना है कितने में 50,000 बट 40,000 की डेट भी हम कौन से तारीख की अज्यूम करेंगे 40,000 इज नॉट द ओपनिंग बैलेंस बट वी विल अज्यूम दैट इट इज अ बुक वैल्यू एज ऑन 1st अक्टूबर 2011 कल की प्रॉब्लम याद आ रही है जब हमने किया था उसमें हमको रेट निकालनी पड़ी थी पहले क्योंकि जो एक फिगर दिया था दैट वॉज ओपनिंग बैलेंस एज ऑन 1-4-2011 और फिर बुक वैल्यू दी थी कौन सी साल के बीच की ये ऐसी प्रॉब्लम नहीं है इजी वाली है Prepare consolidated balance sheet of H Limited. Is that okay? So boys and girls, welcome back. Aajaiye idhar workbook. Kya hum pehle likh sakte hai kya? Kya likhenge sir? Batao to sari. Mere rasgulle bachche bata. Working note number one. Aja, share holding pattern. डेट ऑफ एक्विजिशन डायरेक्टली लिख दी मैंने कि एच लिमिटेड के पास कितने शेयर्स है एच लिमिटेड के पास कितने शेयर्स है 80% तो माइनॉरिटी के पास कितने 20% कहां पे है ये दिया हुआ है सही है चलो बेटा जी एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट बेटा कॉलम देखिए जरा ध्यान से कॉलम के पास ध्यान दीजिए कितने कॉलम बने प्री और पोस्ट अपने आप को जस्टिफाई कीजिए पोस्ट में एक ही कॉलम क्यों बना पोस्ट एक्विजिशन में एक ही कॉलम क्यों बना गांव वालों सो बेटा जी आपने बिल्कुल सही समझा कि करंट ईयर में कोई रिजर्व है ही नहीं इसीलिए पोस्ट में रिजर्व का कॉलम नहीं बना है बट अगर आप बनाना चाहते हो तो बना दो कोई दिक्कत नहीं होगी इज दैट ओके सो करंट ईयर में हम क्या करेंगे इसका एक बीच का एक कॉलम बना देंगे इज दैट ओके पोस्ट एक्विजिशन में इधर हम लिखेंगे पी एंड एल अकाउंट और इधर हम लिखेंगे जी आर एग्रीड चलिए बताइए जी आर का ओपनिंग बैलेंस कितना दिया हुआ है नहीं बताओगे 10,000 सही जवाब सो मुझे अभी एक बात बताओ पोस्ट एक्विजिशन बैलेंस कितना दिया है निल क्यों क्योंकि देखो उन्होंने बताया कि रिजर्व का बैलेंस एज ऑन 1-4-2011
और अपना डेट ऑफ एक्विजिशन कब है, 1 अक्टूबर 2011, तो उसके बाद में कोई रिजर्व था ही नहीं, 1/4/2011 के बाद में चेंज हुआ ही नहीं रिजर्व. सो इन द पोस्ट एक्विजिशन इट शैल बी निल. बेटा P&L अकाउंट का बैलेंस बताओ कितना है. सो यू से ओपनिंग का P&L अकाउंट बैलेंस इज 30,000, इज दैट ओके. बेटा जी करंट ईयर का प्रॉफिट कितना है, 10,000. सो कैन आई नॉट से 10,000 इन द रेशियो ऑफ 6:6, कितना आएगा बेटा, 5,000 and 5,000, सही है क्या मेरे रसगुल्ले बच्चे. रिवैल्यूएशन रिजर्व कितना है, 10,000 है क्या. रिवैल्यूएशन रिजर्व मैंने आपको क्या सिखाया, कहां पे लिखते हो आप, प्री में. तो मैंने लिखा 10,000 प्री में. बेटा इसके ऊपर का डेप्रिसिएशन भी तो करना है, रेट दिए क्या, नहीं, तो लिखिए नोट. इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, depreciation on revaluation reserve is ignored. In the absence of information, depreciation on revaluation reserve is ignored. क्या रसगुल्ले बच्चों, ठीक है. So boys and girls, how much it will become? 10,000 plus 30,000 plus 10,000 plus 5,000. How much it will become? कितना? 55,000. Very good. और बेटा ये कितना आएगा? 5,000 और ये निल. चलिए एच लिमिटेड का शेडेड पोर्शन बताओ कितना आएगा, 44,000 और ये कितना आ जाएगा बेटा, 11,000. 5,000 का 80% इज 4,000 और ये कितना आ जाएगा, 1,000. ये निल निल, सही है जनाब. आगे बढ़े, माइनॉरिटी इंटरेस्ट बेटा, दिस इज माइनॉरिटी इंटरेस्ट. बताइए माइनॉरिटी इंटरेस्ट में शेयर इन शेयर कैपिटल क्या बेटा, माइनॉरिटी का शेयर कैपिटल 50,000 है क्या, उसका 20% कितना आएगा. ओ यू से 10,000. नेक्स्ट शेयर इन प्री एक्विजिशन प्रॉफिट, देख के बताओ बेटा, शेडेड पोर्शन, शेडेड पोर्शन. ओ आई एम सो सॉरी, माइनॉरिटी का बताओ, हाँ 11,000 और पोस्ट एक्विजिशन, पोस्ट एक्विजिशन 1,000 श्योर हो, ओके. कितना है बेटा टोटल, 22,000, ओके. सभी का ध्यान ऊपर, सीओसी का वर्किंग नोट बताओ, ऐसे ही नहीं रिवाइज करो. सीओसी का वर्किंग नोट कैसे बोलते हो, पहले क्या लेते हो, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, फिर लेस शेयर कैपिटल, फिर लेस प्री एक्विजिशन रिजर्व. इसको मैंने कैसे याद कराया आपको, कौन सा रहता है पोर्शन, शेडेड पोर्शन. ये लेस करने के बाद में आपको अगर फिगर पॉजिटिव आए तो गुडविल, नेगेटिव आए तो कैपिटल रिजर्व. ठीक है रसगुल्ले बच्चे, बताओ बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना है, 2,30,000, बिल्कुल सही. अच्छा शेयर इन शेयर कैपिटल कितना है बेटा जी, ये 80% ऑफ 50,000 कितना आएगा, 40,000, यस और नो. और प्री एक्विजिशन प्रॉफिट बेटा देख के बताओ मुझे कितना है, 44,000 नेगेटिव. तो बेटा बताओ मुझे कितना आएगा, 1,46,000 इज गुडविल, सही जवाब. आगे बढ़े, बेटा कंसो P&L अकाउंट, कंसो P&L अकाउंट कितना आएगा बेटा, कंसो P&L अकाउंट होल्डिंग का 60,000 ओपनिंग बैलेंस है, चेक करें, प्लस करंट ईयर का प्रॉफिट 40,000 है, सो 60 प्लस 40,000 1,00,000 तो होल्डिंग का ही है. और हमारा पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट कितना आ रहा है, 4,000, सो टोटल विल बिकम 1,04,000. डू यू ऑल एग्री, चलिए बरखुरदार बैलेंस शीट के पास आ जाइए. अभी
Come down to the balance sheet. First one, shareholders fund, note number one. Oh sorry, shareholders fund mein share capital. नोट नंबर वन बेटा, नोट नंबर वन आप जाके कंप्लीट करके आओ और मुझे बताओ कितना फिगर लूंगा. मैं तो लूंगा 2 लाख. सही है कि नहीं है? चलिए मैं भी कर दी देता हूं आपके लिए. तो क्या करना है? ऑथोराइज्ड दिया है कि बेटा ऑथोराइज्ड नहीं पता. निल डबल अंडरलाइन इश्यूड सब्सक्राइब्ड एंड पेड अप 20,000 शेयर्स ऑफ 10 इच. जाहिर सी बात है 2 लाख डिवाइड बाई 10, सो 20,000 नंबर है इंटू 10 ईच. कितना आ जाएगा बेटा जी? 2 लाख ना. So, टोटल कितना बना इधर? 2 लाख. बेटा रिजर्व्स एंड सरप्लस क्या बेटा कोई पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व्स है क्या? गो एंड चेक वर्किंग नोट नंबर 2 आपकी. कोई पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व है क्या? नहीं, सिर्फ पोस्ट एक्विजिशन पी एंड एल अकाउंट था. पोस्ट एक्विजिशन रिजर्व ना होने की वजह से सिर्फ एच लिमिटेड का रिजर्व लिया जाएगा जो कि कितना है? 30,000. बेटा वर्किंग नोट नंबर 5 जाके देख के बताओ मुझे कंसो पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस कितना आ रहा है. वेरी गुड बेटा, 1,04,000. सो डोंट यू थिंक सो इट विल बिकम 1,34,000. सही है ना? सो यू आर ऑल रिक्वेस्टेड टू पुट डाउन द फिगर्स. सेकेंड 1,34,000 है क्या बेटा? बेटा माइनॉरिटी इंटरेस्ट देख के बताओ मुझे कितना आया था? 22,000. करंट लाइबिलिटीज में ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल है होल्डिंग का 1 लाख और सब्सिडरी का है बेटा जी 30,000. सो आउटर कॉलम कितना बन जाएगा? सॉरी 1,30,000 इनर कॉलम में. इंटर कंपनी होविंग्स कहां पे लिखा है बेटा? नीचे लिखा है क्या? इंक्लूडेड इन दी असेट्स ऑफ एच लिमिटेड देर इज 30,000 लोन टू एस लिमिटेड शोन एज क्रेडिटर इन एस लिमिटेड. मतलब एस लिमिटेड के क्रेडिटर्स में ये इंक्लूडेड है 30,000. सो इंटर कंपनी होविंग्स कितना है? 30,000. इज दैट ओके? मतलब ये एक्चुअली एस लिमिटेड के क्रेडिटर्स क्रेडिटर्स है ही नहीं, दैट इज ए लोन टेकन फ्रॉम एच लिमिटेड. सही है ना? नलायकों ने क्रेडिटर्स बताया 30,000 नेगेटिव. आउटर कॉलम में फिगर जाएगा 1 लाख. कैन यू फेच मी द बैलेंस शीट टोटल? सही है क्या? चेक कर लो. दबी दबी आवाज में आई आंसर. मुझे पता था मतलब आंसर के बोलने के तरीके से ही समझ जाता है. कॉन्फिडेंट नहीं है आदमी. 4,56,000 सही है. असेट्स में बेटा नॉन करंट असेट्स, टेंजिबल असेट एच लिमिटेड की कितनी है मेरे बच्चे? 1,80,000 सही है. और एस लिमिटेड की कितनी है मेरे बच्चे? 1,20,000. बोलो. हाँ, अड़चन ये है कि जो इंटर कंपनी होविंग्स है वो कहां पे इंक्लूडेड होगा? असेट्स में तो इंक्लूडेड होगा ना, ऑप्शन ही नहीं, दूसरा कोई असेट ही नहीं है, कैश एट बैंक ही है सिर्फ. सही है ना छोरे? सो इसलिए मैं इधर क्या कर दूंगा, इंटर कंपनी ड्यूज कितना कर दूंगा? ये 3 लाख माइनस 30,000. सही है मेरे बच्चों? प्लस रिवैल्यूएशन रिजर्व कितना है? 10,000. अब डायरेक्टली रिवैल्यूएशन रिजर्व इसलिए ऐड कर रहा हूं क्योंकि डेप्रिसिएशन का रेट दिया हुआ नहीं है एंड वी हैव इग्नोर्ड इट. So I'll take up 10,000 revaluation reserve added. Outer column में 3 minus 30 is 2,80,000. Goodwill कितनी आई थी COC में? 1,46,000. Are you sure about it? And cash and cash equivalent कितना है बेटा? Cash and cash equivalent 20,000 plus 10,000. Can I write down 30,000 directly? 20 plus 10,000, 30,000. सो फिगर कितना आएगा? 280. कितना है बेटा जी? 4,56,000. ठीक है. देखो बेटा, काम आपको कॉन्सेप्चुअली पढ़ाने का काम मेरा है, बट मैं वापस याद दिला दूं,
इस चैप्टर को प्रैक्टिस लगेगी। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि शुरुआत की प्रॉब्लम हर एक आपको करनी है, जो हम वर्कबुक में प्रॉब्लम कर रहे हैं आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसको प्रैक्टिस करो और राइट टाइम पे प्रैक्टिस करो। एनीथिंग विच इज डन एट द राइट टाइम विल यील्ड यू द राइट रिजल्ट। फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव सोन अ सीड, देखो जाहिर सी बात है तुम आईपीसी से क्लियर हो चुके हो और अगर सीए फाइनल के एग्जाम के लिए बैठ रहे हो तो मैं सबसे बड़ा मूर्ख हूंगा अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि तुम सीरियस नहीं हो पढ़ाई के बारे में। इनफैक्ट तुम्हारा दर्द तुम ही जानते हो, मैं तो सीए हो चुका हूं अभी, तो अब तुम्हारा दर्द सिर्फ तुम ही जानते हो, तो तुम तो इनफैक्ट सीए बनने के लिए बेताब हो, अभी सीए बनना चाहते हो। बट प्रॉब्लम क्या है कि कुछ बच्चों को ये नहीं समझ में आता कि आपको सीरियस कब होना पड़ता है। तो तुम सीरियस हो बट कब सीरियस होना पड़ता है ये जरूरी है। जैसे तुमने एक बीज डाल दिया जमीन में, राइट, और उसके बाद में पानी दोगे तुम उसको 10 दिन बाद 15 दिन बाद तो काम नहीं देगा। टाइमिंग विल मैटर, टाइमिंग हैज टू बी द प्रॉपर, एंड इफ द टाइमिंग इज नॉट प्रॉपर द एफर्ट विल यील्ड यू जीरो रिजल्ट। मतलब तुमने वो खड्डा खोदा, आपने वो बीज डाला, बीज को अच्छे से बंद किया, बट कुछ कारणवश अगर आप उसको पानी ना दे पाए, उसको मॉइस्चर नहीं मिली, या मान लो थोड़े समय के लिए आपने पानी भी दिया, अंकुर फूट गया, मगर उसके बाद में आपने वापस पानी नहीं दिया, द इफेक्ट ऑफ द गॉड इज वेरी सिंपल, ही विल गिव यू जीरो रिजल्ट आफ्टर दैट। ऐसा नहीं, वो ये नहीं देखता कि आपने धरती तो खोदी, आपने वो बीज तो डाला, आपने उसके पहले उसमें थोड़ा सा फर्टिलाइजर भी डाला, एक हाथ दो दिन पानी भी डाला, फिर बंद किया, फिर वापस 15 दिन के बाद में आप वापस पानी डालने के लिए तैयार हो, बट द रिजल्ट ऑफ द गॉड इज जीरो। दैट इज द वर्स्ट पार्ट। द रूल ऑफ द लाइफ इज सो ब्यूटिफुल, इसीलिए तो बोलते हैं ना छप्पर फाड़ के, मतलब फॉर अ वेरी लिटिल एफर्ट यू कैन गेट रिवॉर्डेड लाइक एनीथिंग। मतलब समझना, एक व्यक्ति को मिले 199 मार्क्स इन ग्रुप वन और दूसरे व्यक्ति को मिले 200 मार्क्स, एक पास है एक फेल है, तो तुम्हें क्या लगता है 199 मार्क्स वाले ने बहुत कम पढ़ाई की क्या? नहीं। और 200 वाले ने बहुत ज्यादा पढ़ाई की क्या? नहीं। फर्क सिर्फ एक मार्क का है, बट आपको पता है कि दुनिया कैसे हो गई दोनों की, एक बहुत खुश है और एक की जिंदगी वीरान है। अब समझ लो ना, एक गार्डन है पूरा ग्रीन गार्डन और एक तरफ से पूरी बंजर धरती, जैसे मान लो 100 साल तक पानी नहीं बरसा हो, तो तुम्हारी छोटी सी गलती का भगवान पनिशमेंट बहुत बड़ा देता है और एक छोटे से आपके गुड काइंड एफर्ट का भगवान या ये जो धरती और व्हाटएवर दिस नेचर रिवॉर्ड्स यू लाइक एनीथिंग। इसलिए तो बोलते छप्पर फाड़ के, ध्यान रखना है दस्तूर। तो कभी ये मत आकर बोलना कि इतना तो किया ना, उसका कोई फायदा नहीं है बेटा, करना तो पूरा ही पड़ेगा क्योंकि तभी आपको रिजल्ट मिलता है। वाटर, द लॉज ऑफ नेचर आर सो ब्यूटीफुल, वाटर कैनॉट बॉइल इवन इफ यू टेक इट टू 99 डिग्रीज, व्हाट इज द यूज। अगर आपको उसको वाटर वेपर बनाना है तो यू हैव टू बॉइल इट एट 100 डिग्रीज ओनली, दैट इज द रूल ऑफ द नेचर। समझ में आ रही ना बातें तुमको मैं क्या कह रहा हूं? तो बातें दिमाग में भर लो ठूस ठूस कर कि राइट टाइम कब है। यदि तुम मुझे पूछते हो तो इसका होल्डिंग का राइट टाइम अभी है, तुम बाद में बैठोगे तो कई सारे लॉजिक रिवैम्प करने पड़ेंगे। तो आपके बिजी स्केड्यूल में किसी तरीके से समय निकाल कर कुछ प्रॉब्लम अभी क्लासरूम में डिसाइड कर लो कि आप कौन सी प्रॉब्लम रिवाइज करने वाले हो, और जैसे ही ये टॉपिक खत्म होगा उसके बाद में आपको मॉड्यूल और पीएम के प्रॉब्लम भी देखने चाहिए, सॉल्व कर खत्म, तभी ये चैप्टर जाके अच्छे से खत्म होगा। तुमने डिले कर दिया और उसके बाद में हम करेंगे तो क्लास में समझ जाएगा, बट जब वापस घर पर बैठोगे इस टॉपिक में दिक्कत आनी है, मतलब आनी है, बिकॉज देयर आर सो मेनी वेरिएबल्स व्हिच यू हैव टू टेक केयर ऑफ। आई थिंक मैंने आपको हर एक एंगल से समझा दिया कि राइट टाइम पे प्रैक्टिस करना क्यों जरूरी है। इज दैट ओके? सो मुकेम्बो, चला जा क्वेश्चन नंबर 3 के पास। अभी अपना सिलेबस थोड़ा सा रफ्तार पकड़ेगा, the summarized balance sheet of A limited and its subsidiaries B limited as on 31st December 2011. Goodwill at cost, highlight the word goodwill at cost, A na laiko. Standalone mein balance sheet mein goodwill hai to reh sakti hai, koi himakat mat kar dena, consolidation karte ho is goodwill ko us CR ke saath knock off kar diye, kisne sikhaya? Aisa maine nahi sikhaya, meri baat pahunch rahi hai tum tak? स्टैंडअलोन के गुडविल और कंसोलिडेशन के वक्त आने वाला सीआर ये नॉक ऑफ नहीं किया जा सकता। समझ आ रही बात? धन में आगे तो ऐसा हो सकता है
Plant at cost, less depreciation. Fixtures at cost, less depreciation. Stock at cost, debtors. Investment at cost, trade investment. 7,200 equity shares in subsidiary company. Mujhe percentage bata sakte ho kya aap abhi? Subsidiary company ke paas kitne shares hai? Very good, 9,000. 7,200 divided by 9,000. Kitna percentage aa raha hai? 80%. आ रहा है 80%. आगे बढ़ो बेटा. बैलेंस एट बैंक और ए लिमिटेड. हाय रब्बा, ये क्या है? बी लिमिटेड के बुक्स में ए लिमिटेड दिख रहा है. ये इंटर कंपनी होविंग्स है. नीचे जाके ढूंढ लो. अगर इसकी बुक में ये लाइबिलिटी दिख रहा है, सॉरी असेट दिख रहा है, तो उसकी बुक में वो लाइबिलिटी दिखना ही चाहिए. अरे राम, इधर तुम अगर 40,500 दिख रहा है सर. ये बोल रहा है कि मेरी लाइबिलिटी है 48,000, सॉरी मेरी असेट है 48,000. तुमसे 48,000 रिसीव होना है. कौन बोल रहा है? बी लिमिटेड बोल रहा है ए लिमिटेड को. सही है ना? बी लिमिटेड के बैलेंस शीट में 48,000 इज रिसीवेबल फ्रॉम ए लिमिटेड, बट ए लिमिटेड बोल रहा है ना ना ना, मेरी लाइबिलिटी है 40,500, आई हैव टू ओनली पे यू 40,500. कल की बातों को याद करो और मुझे बताओ क्या ये कैश इन ट्रांजिट. और कितनी कैश इन ट्रांजिट होगी? 48,000 माइनस 40,500, इट वुड बी 7,500. यस और नो? हे मुकेम्बू, एक काम कर, इधर ये वाली एडजस्टमेंट पढ़ ले. फोर्थ, इसको बोलते कृपालु, दयालु एग्जामिनर. बताया है कि कैश इन ट्रांजिट है. अगर वो नहीं भी बताएगा तो भी आपको ये करना है. समझ में? आगे चलते चलते वो चीजें गायब होने लगेगी. तब ध्यान रखना कि अगर इंटर कंपनी ओविंग्स नॉक ऑफ नहीं हो रही है तो क्यों नॉक ऑफ नहीं हो रही है? इट शुड बी जनरली कैश इन ट्रांजिट. इज दैट ओके? ऑलराइट, तो अभी हम ऊपर चलते वापस. कहां से छोड़े थे हम? लाइबिलिटीज में शेयर कैपिटल, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट, कैपिटल रिजर्व, जनरल रिजर्व, पी एंड एल अकाउंट. हाईलाइट द वर्ड 1/1/2011. ठीक है, फिर क्या कहते हैं आपको? प्रॉफिट फॉर द ईयर 2011, क्रेडिटर्स, ठीक है, बी लिमिटेड. बच्चों मुझे एक बात बताओ, डेट ऑफ एक्विजिशन क्या है? कहीं दिया हुआ है क्या? कहां दिया है? कहां पे छपा है तेरी बुक में? लास्ट लाइन पे दिया हुआ है. लास्ट लाइन पर दिया हुआ है. क्या लाइन पर लिखा हुआ है? लास्ट लाइन पर, ए लिमिटेड एक्वायर्ड द इक्विटी शेयर्स इन बी लिमिटेड ऑन 1st January 2011. शाबाश मित्रों, 1 जनवरी 2011 के पहले वाला प्रॉफिट प्री है और उसके बाद का प्रॉफिट क्या है? पोस्ट. देवी देवताओं, पढ़िए एडजस्टमेंट नंबर वन. प्लांट ऑफ बी लिमिटेड इज रिवैल्यूड ऑन 1/1/2011. अगेन दयालु एंड कृपालु एग्जामिनर, 1/1/2011 बोला है. बीच में एक्वायर किया होता तो और लफड़े हो जाते. एट रुपीज 8,10,000 एंड फिक्सर 75,000. बेटा ये रीवैल्यू किया ये तो सही है, बट अपने को प्लांट एंड मशीनरी का ओरिजिनल फिगर पता है क्या कितना है? नहीं पता है तो भी रीवैल्यू करे कैसे? क्या किया जाए? हाँ जी, डिप्रिसिएशन रेट दिया है. अच्छा, सेकंड एडजस्टमेंट में डिप्रिसिएशन रेट दिया है. गुड, तो तुम बताओगे मुझे करना क्या? मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करूं. रिवैल्यूएशन रिजर्व, अगर गधेड़े बच्चे ने 8,10,000 को कंपेयर किया डायरेक्टली बैलेंस शीट के फिगर के साथ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा. क्यों नहीं कंपेयर हो सकता? एक आफ्टर डेप्रिसिएशन और 8,10,000 बिफोर डेप्रिसिएशन. शाबाश, तब क्या करना पड़ेगा? रिवैल्यूएशन रिजर्व कैसे निकले? यस, वेरी गुड. तो ऊपर वाले फिगर को क्या हम रिवर्स कर सकते हैं क्या 10% और 5% से? यस और नो? बिकॉज ऊपर वाले जो बैलेंस शीट के फिगर है दे आर आफ्टर डेप्रिसिएशन, तो बिफोर डेप्रिसिएशन का फिगर कैसे निकलेगा बेटा? बता मुझे ये कितना है प्लांट? 10,80,000. ओ सॉरी, बी लिमिटेड का करना है ना. 6,75,000. 6,75,000 डिवाइड बाय, बोल छोरे, 90%. कितना आएगा? 7,50,000. सही है. नीचे रिवैल्युएशन कितने से हुआ है? कितना रिवैल्यू हुआ? 8,10,000. देवी देवताओं बताओ कितना हुआ रिवैल्यूएशन रिजर्व? 60,000. और उसके ऊपर का डिप्रिसिएशन कितना आएगा? 6,000. 60,000 कहां पे दिखाओगे? प्री में.
और नेगेटिव 6000 कहां पे दिखाओगे? पोस्ट में। अब देखो यहां पर भी वही सेम लॉजिक, एक छोटी सी गलती मुन्ने की, क्या किया बच्चा पूरा होशियार पढ़ के गया घर पे कि भाई रिवैल्यूएशन रिजर्व प्री में और उसका डिप्रिसिएशन पोस्ट में, बट डोकरे ने कंपेयर कर दिया 6,75,000 को 8,10,000 के साथ, बराबर से रिवैल्यूएशन रिजर्व लिख के आएगा प्री में, उसका डिप्रिसिएशन पोस्ट में, पूरा प्रॉब्लम सॉल्व करके आएगा, आएगा खुश होकर, यस प्रॉब्लम टैली हो गई, क्या एग्जामिनर मार्क्स देगा? नहीं, एकदम सतर्क होके करना। ये 6,75,000 ये आफ्टर डिप्रिसिएशन का फिगर है और इसकी डेट भी अलग है, और जो नीचे दिया हुआ फिगर है दैट इज बिफोर डिप्रिसिएशन और उसकी डेट भी अलग है, तो आपको पहले दोनों को एट पार लेके आना पड़ेगा, सेम डेट को, और फिर ही आप कंपेयर कर सकते हो। इज दैट ओके? चलो बेटा फर्नीचर का बताओ कितना है, 85,500 डिवाइड बाय कितना बेटा जी, 95%, बोल बेटा कितना आ रहा है, 90,000। बेटा रिवैल्यूड फिगर बता कितना है, 75,000। तो बेटा प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? लॉस। सो नेगेटिव आएगा 15,000 और उसका इंपैक्ट जाएगा पोस्ट में डेप्रिसिएशन, 5% ऑफ 15,000, 750। इज दैट ओके? 15,000 वाज द रिवैल्यूएशन लॉस, 750 वुड बी एडेड बैक और सब्सट्रैक्टेड? एडेड बैक, वेरी गुड। सो बॉयज एंड गर्ल्स वी हैव डन विथ एडजस्टमेंट नंबर ए 1 and 2। थर्ड, स्टॉक ऑफ बी लिमिटेड, स्टॉक ऑफ बी लिमिटेड, इतनी सी लाइन से क्या पता चला? स्टॉक ऑफ बी लिमिटेड इंक्लूडेड 60,000 परचेस फ्रॉम ए लिमिटेड। अब तो बोलो क्या पता चला? हाँ वो यूआरपी होगा, मगर क्या पता चला? इतनी सी लाइन से क्या पता चलता? नलायक किसने प्रॉफिट कमाया? ए लिमिटेड ने प्रॉफिट कमाया। ए लिमिटेड कौन है? होल्डिंग कंपनी। वर्किंग नोट कौन सी है? कंसो पी एंड एल अकाउंट। इज दैट ओके? अब क्लिक होता है ना ये, ऐसे सोचने का। आगे, हु हैव इनवॉइस दिस गुड्स एट कॉस्ट प्लस 25%। वर्डिंग क्या है? कॉस्ट प्लस 25%। सो बेटा जी क्या हम बोलेंगे क्या, 60,000 इंटू बताओ क्या बोलेंगे, 60,000 इंटू बताओ क्या बोलेंगे डायरेक्टली? हो प्लेस चैप, 60,000 इंटू 25 डिवाइड बाय 125, या 60,000 इंटू 20%। अगर डायरेक्टली 25% किया तो गलत है, क्योंकि 60,000 इज सेलिंग प्राइस ऑफ ए लिमिटेड, और ए लिमिटेड चार्ज कैसे करता है? कॉस्ट प्लस 25%। अरे बात पहुंच रही है ना, मैं क्या बात कर रहा हूं, अब ये बचपन में की हुई बातें है यार, कि कर कर बताऊं, छोरी थोड़ी सी परेशान दिख रही है। हाँ वो ठीक है, ये वाला पॉइंट तो क्लियर हो गया ना, ये छुरी इधर कहीं अटक गई, एंड द ट्रेड इन्वेस्टमेंट वर डीम्ड टू बी वैल्यूलेस। आई एम सो सॉरी, ये मैं भूल गया देखना, कोई दिक्कत नहीं। ट्रेड इन्वेस्टमेंट कितना है छुरी, देख ले, ट्रेड इन्वेस्टमेंट है 37,500। क्या करना है, क्या करना है उसको तुम बताओ, मुझे तो आता नहीं, मैं बाप रे बाप बहुत मुश्किल है, बताओ क्या करूं। ट्रेड इन्वेस्टमेंट वर डीम्ड वैल्यूलेस, डेट देखो और मुझे बताओ क्या करूं। अच्छा चलो छोड़ो, वैल्यूलेस एंट्री तो कर दो यार, इतनी सहायता तो कर दो यार गरीब आदमी की। वेरी गुड, पी एंड एल अकाउंट डेबिट टू ट्रेड इन्वेस्टमेंट। अच्छा किसके ट्रेड इन्वेस्टमेंट, जरा जाके देख दो, सब्सिडरी के। सो पी एंड एल अकाउंट टू ट्रेड इन्वेस्टमेंट, कौन सी तारीख को बता रहे वो वैल्यूलेस है? 1/1/2011। तो अब ये एडजस्ट कहां पे करूं मैं? प्री, सिंपल है, इट इज ऑल्सो वैल्यूएशन एडजस्टमेंट, रिवैल्यूएशन एडजस्टमेंट, सो इट शुड ऑल्सो बी डन इन प्री कॉलम। वेरी गुड, सो वी हैव डन विथ 1, 2, 3, 4 और फिफ्थ एडजस्टमेंट, ठीक है। ए लिमिटेड एक्वायर्ड द इक्विटी शेयर्स इन बी लिमिटेड ऑन 1st January 2011, नॉट अ बिग डील। शैल आई स्टार्ट? आ जाए बच्चों आप, शेयर होल्डिंग पैटर्न ऑफ ए लिमिटेड, ए लिमिटेड कितना है बेटा शेयर होल्डिंग पैटर्न, नंबर्स बताओ तो, 7,200, सो कितना 80% है क्या? माइनॉरिटी के पास कितना आएगा? 1,800, 20% आएगा क्या? और टोटल मिलाकर बन जाएंगे मेरे बच्चे 9,000, और इधर कितना बन जाएगा? 100%, ठीक है। से हो शेयर होल्डिंग पैटर्न हो गया। नेक्स्ट, एनालिसिस ऑफ द प्रॉफिट। बाप रे बाप, बहुत डर लगता है मुझे इसका, पहले मुझे आगे नहीं जाना, पहले कॉलम ऐसे कैसे बन गए ये बताओ।
प्री में एक, पोस्ट में एक ही कॉलम है, क्यों? क्या क्या प्रॉब्लम है? अच्छा, ओपनिंग का जीआर है और उसके बाद में उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, इसका मतलब पोस्ट में कोई रिजर्व आया ही नहीं है। तो अगर आप चाहो तो हम इसका और एक कॉलम कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं इधर, जीआर नहीं, जीआर बाबा जी, जीआर इनर कॉलम में करता हूं और पी एंड एल अकाउंट से यस, जीआर पोस्ट में हमेशा बनेगा, अभी इधर बनेगा निल, सही है। ऑल राइट, कैपिटल रिजर्व का कॉलम क्यों नहीं हुआ यार, ये भी तो करना चाहिए था ना, पोस्ट में कॉलम क्यों नहीं बना, सीआर का कॉलम भी नहीं बना यार, सेम लॉजिक। तो तुम चाहो तो सीआर का भी एक कॉलम बना दो, हाँ या ना, तुम चाहो तो सीआर का भी एक कॉलम बना दो पोस्ट में, मगर वो नहीं लाएगा। बट मान लो अगर वो चेंज होते तो क्या करते, पोस्ट में मल्टीपल कॉलम बनते कि नहीं बनते, सीआर का भी बनता, जीआर का भी बनता, पी एंड एल का भी बनता, सबके कॉलम बनते है ना। अभी के लिए यार तीन तीन कॉलम नहीं बनाएंगे तो एक ही बनाएंगे, पी एंड एल अकाउंट। बट गांव में अफवाह मत फैला देना नलायको कि सिर्फ पी एंड एल अकाउंट का कॉलम बनता है बोलकर, लोग चप्पल निकाल के मारेंगे, समझ में आ रहा है ना। चलिए बताइए सीआर कितना था बेटा, सीआर क्विक, आवाज नहीं आ रही है, हाँ छोरे 90,000। अरे सिक्योरिटीज प्रीमियम का कॉलम क्यों नहीं बना, है नहीं सब्सिडरी का, है नहीं तो क्यों बनाएंगे, 90,000। जीआर बताओ मेरे छोरे, जीआर बताओ देवी देवताओं, 1,50,000, वेरी गुड बेटा। पी एंड एल अकाउंट का बताओ कितना है, वंडरफुल 1,20,000 है ना। ये बेटा फिर क्या करना है, अभी ये ट्रेड इन्वेस्टमेंट रिटर्न ऑफ कहां से एडजस्ट करूं यार, समझ नहीं आ रहा है, प्री में से। और करंट ईयर का प्रॉफिट कितना है बेटा, सो कैन आई नॉट राइट डाउन 75,000 ईयर ओनली, सही है दिया है। अच्छा बताओ अभी रिवैल्यूएशन एडजस्टमेंट कितना, ट्रेड इन्वेस्टमेंट रिटर्न ऑफ कितना है बेटा, रिटर्न ऑफ 37,500। फिर रिवैल्यूएशन एडजस्टमेंट बेटा, प्लांट का कितना याद आ रहा है बेटा तुझे, 60,000 क्या, और प्लांट एंड फिक्स्चर्स का कितना है, 15,000 नेगेटिव। क्या आप मुझे इनके डेप्रिसिएशन रेट बता सकते हो प्लांट की, तो इधर क्या आएगा 6,000 नेगेटिव और 15,000 का एडबैक 750, परसेंटेज क्या बेटा 5%, वेरी गुड। कैन यू प्लीज टेक द टोटल, कैन यू प्लीज टेक द टोटल, मैं करूं कि तुम कर बताओगे, 3 ओके 69 ओके। बेटा मुझे बता ए लिमिटेड का कितना आएगा, ये शेडेड पोर्शन है, और पोस्ट एक्विजिशन कितना आएगा बेटा, सॉरी माइनॉरिटी कितना आएगा, 73,500। अच्छा चलो इसका बताओ अभी पोस्ट एक्विजिशन, हाँ जी बेटा, ये 73 क्यों बोल रहा है फिर छोरा, ये अच्छे छोरे 75,500 है ना, अच्छा अरे नलायको कहाँ मैं तुमको चांद तारों पर ले जा रहा हूँ और तुम यहाँ पर टोटलिंग में झूला झूल कर रहे हो, तो 73,500 फिगर सही है क्या, अच्छा तो 73,500 सही फिगर है। चलिए आगे 69,750 का 80% 55,800 and 13
13950, ऑल राइट बेटा. वर्किंग नोट नंबर 6 के पास आओ पहले, क्योंकि ये वाले फिगर है ना तुमको अभी इजी लग रहे हैं, बट घर पे जाने के बाद में फिगर डांस करेंगे, क्योंकि पता नहीं चलेगा फिगर आ कहां से रहा है. तो वर्किंग नोट नंबर 6 में आ जाओ, आ जाओ बाबा. वर्किंग नोट नंबर 6, फिक्स्ड असेट ऑफ बी लिमिटेड, इज दैट ओके? सो बैलेंस एज पर बैलेंस शीट कितना है बेटा? 6,75,000, ये तो दिया हुआ है ना. और इसका कितना है बेटा? 85,500, सही है. अब मैं क्या करेगा, 6,75,000 डिवाइड बाय 90%, तो ये 7,50,000 आएगा ना. और भैरव ये दूसरा वाला कितना आएगा? 85,500 डिवाइड बाय 95%, बता बेटा कितना रहा है? 90,000, वेरी गुड. अब रिवैल्यूड फिगर तुम्हें दिया हुआ है, इसका कितना दिया बेटा रिवैल्यूड फिगर? 8,10,000. और दूसरे वाले का कितना है बेटा? कितना बता रहा है? 75,000. सो बेटा गेन और लॉस, सो 8,10,000 माइनस 7,50,000 इज 60,000 गेन, और इसका कितना आएगा? 15,000 लॉस, सही है. सो बेटा जी शॉर्ट डिप्रिसिएशन आया 6,000, 60,000 का 10%, और 15,000 का कितना लेना है? 5%. सो ये कितना आएगा? 750, ये नेगेटिव का नेगेटिव रहेगा. सो कैन आई नॉट से 60,000 इसका वर्किंग, 60,000 इंटू 10% और 15,000 इंटू 5%, सही है. वर्किंग किया मैंने सिर्फ, 750 कैसे है और 6,000 कैसे है. ध्यान रहे वर्किंग नोट आप अपने आप से कर सकते हो, लॉजिक्स बिल्कुल क्लियर रखना आपके. मूविंग फॉरवर्ड, रिवाइज्ड फिगर्स ऑफ फिक्स्ड असेट एज ऑन 31/12/2011. सो कैसे निकालेंगे बेटा जी ये? आपका ओपनिंग फिगर कितना है? डू यू बिलीव इट इज 6,75,000? ये देखो 6,75,000 प्लस बताओ कितना? 60,000 माइनस बता बेटा कितना? 6,000, सही है ना. और 675 इज ऑलरेडी आफ्टर डेप्रिसिएशन, तो फिगर कितना आएगा बेटा प्लांट एंड मशीनरी का रिवाइज फिगर? 7,29,000, सही है. और दूसरे वाले का क्या करेंगे? I believe it is 85,500 minus 15,000 plus 750. देवी देवताओं समझ में आ रहा है ना, 15,000 is a negative revaluation, downward revaluation. So hence minus 15,000 plus 750. What is the answer? 71,250. 71,250 आ रहा है. गुड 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 गुड. देवी देवताओं वर्किंग नोट नंबर 3 के पास आ जाओ. अभी एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट हो गया, वर्किंग नोट नंबर 3 सीओसी निकालेंगे बेटा. कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बता छोरी, कितना है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन? कितना बता रही छोरी? सही बता रही है, 8,10,000. अच्छा बच्चों शेयर कैपिटल कितना है सब्सिडरी का? 9,00,000 का 80% कितना आएगा? 7,20,000. शेडेड पोर्शन जाके देखो कितना बता रहे छोरे? 2,94,000 शेडेड पोर्शन, पक्का ना? माइनस कीजिए और बताइए मुझे कितना आ रहा है. कितना बता रहे हो छोरे? 2,04,000. हाँ कैपिटल रिजर्व आ रहा है सीआर, तो गुडविल को कैंसिल किया, इट इज सीआर. माइनॉरिटी इंटरेस्ट
बताइए जरा कितना आएगा, शेयर इन शेयर कैपिटल 20% ऑफ 9 लाख इज 1,80,000, सही है। फिर प्री एक्विजिशन प्रॉफिट कितना है, माइनॉरिटी का शेयर बता बेटा, प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में 73,500, और पोस्ट एक्विजिशन का बता बेटा 13,950, पक्का ना, टोटल लेकर बताओ 1,267,450, ये फिगर कॉन्फिडेंटली दिया, सही लेना चाहिए 267,450। कंसो पी एंड एल अकाउंट में कुछ हुआ है कांड, पता है तुम्हें क्या कांड हुआ है, प्रॉब्लम पर पकड़ बनाए रखो, क्या कांड हुआ है बताओ बेटा, स्टॉक अनरियलाइज प्रॉफिट इस बार किसका है, होल्डिंग का है क्या, अनरियलाइज प्रॉफिट होल्डिंग का है क्या, बच्चों देखो किसने किसको बेचा है, ए ने बी को बेचा है और ए होल्डिंग कंपनी है, तो प्रॉफिट किसको हुआ, ए को हुआ, ए को प्रॉफिट हुआ, तो ए के कंसो पी एंड एल अकाउंट में से लेस होगा, है ना। अब कंसोलिडेटेड पी एंड एल अकाउंट को सॉल्व करने के पहले बताओ बेटा ए का पी एंड एल अकाउंट का फिगर कितना है, जल्दी से बताओ ओपनिंग फिगर कितना है बेटा, 6 लाख प्लस करंट ईयर का प्रॉफिट कितना है 2,40,000, सो कैन आई नॉट से इट इज 8,40,000। स्टॉक रिजर्व 60,000 इंटू 25 डिवाइड बाय 125, यस ड्यूड यू से इट इज 18,000 नेगेटिव, पोस्ट एक्विजिशन का प्रॉफिट देख लाइक छोरे वो कुछ भी कर तू बराबर से फिगर बता, एड पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट बताओ जरा देखकर, शेडेड पोर्शन के बाजू वाला कॉलम है ये 55,800, गेट मी द टोटल 8,83,800, इज दैट व्हाट यू से 883,800, चला बैलेंस शीट के पास आ जाओ, पहला बेटा शेयर कैपिटल बताएंगे आप मुझे कितना है बेटा, डायरेक्टली लिख दूं क्या मैं, शेयर कैपिटल कितना है बेटा जी 18 लाख, बिल्कुल सही जवाब बेटा, रिजर्व्स एंड सरप्लस के पास आ जाते हैं, इसके लिए हमें आना पड़ेगा यहां पर, ये पहले कंप्लीट कर देते, ऑथोराइज दिया नहीं, ये आ गया 18 लाख, सही है, तो टोटल आएगा 18 लाख। सर एग्जाम में बनाना जरूरी है क्या बेटा, जरूरी है शेयर कैपिटल का, जब समय ना हो तो ठीक है, बाकी अदरवाइज बना क्या ना। सिक्योरिटीज प्रीमियम बेटा ए लिमिटेड का चेक करके बताओ कितना है, सिक्योरिटीज प्रीमियम कितना है बताओ 2,70,000 बेटा, सीआर कितना है 1,20,000, क्योंकि मुझे पता है सब्सिडरी का पूरा प्री था। जीआर कितना है बेटा, अच्छा सीआर अराइजिंग ऑन कंसोलिडेशन भी था, कितना था 2,00,000, ओके 2,04,000। नेक्स्ट जीआर कितना है बेटा, जीआर सब्सिडरी का कोई जीआर नहीं था, सो कैन वी नॉट से 2,25,000। अच्छा कंसो पी एंड एल अकाउंट के हिसाब से पी एंड एल अकाउंट कितना है 883,800, गेट मी द टोटल प्लीज 17,02,800, 17,02,800, ठीक है, चल मुकेम्बो।
क्या लिखेंगे बेटा? 17 लाख. ओके बेटा, अभी माइनॉरिटी इंटरेस्ट देख के बता, माइनॉरिटी इंटरेस्ट कितना निकाला था आपने? कितना बेटा? 267,450. बेटा करंट लाइबिलिटीज ट्रेड पेबल ए लिमिटेड और बी लिमिटेड बताओ मुझे कितना है? ट्रेड पेबल ए और बी का यू से 5,25,000 बेटा और 1,65,000 बेटा. कोई इंटर कंपनी होविंग्स नहीं है ना, जो है वो नॉक ऑफ हो जाएगा ए लिमिटेड और बी लिमिटेड, मगर क्रेडिटर्स में नहीं है. तो तुम्हें समझ में आ रहा है क्या? लाइबिलिटी साइड में ए लिमिटेड क्यों नहीं आया? ए लिमिटेड है ना लाइबिलिटी साइड में 48,000, वो हमने क्या कर दिया? सॉरी, बी लिमिटेड है ना लाइबिलिटी साइड में 40,500, वो क्या हो गया? नॉक ऑफ हो गया. समझ में आ रही बात ध्यान में? तो बताओ कितना है बेटा जी टोटल क्रेडिटर्स? 6,90,000. बैलेंस शीट की टोटल आती है क्या आपको? बैलेंस शीट की टोटल 44,60,250. नॉन करंट असेट. चलिए बेटा वर्किंग नोट नंबर 3 पे आ जाओ. प्लांट कितने का है? ए लिमिटेड का प्लांट बता दो रे छोरे. 10,80,000. गुड, 10,80,000. अच्छा बेटा मुझे बी लिमिटेड का बताओ वर्किंग नोट के हिसाब से. वर्किंग नोट के हिसाब से बताओ. 9,00,000. ए लिमिटेड का तो बराबर है ना 10,80,000. मैं बी लिमिटेड का पूछ रहा हूं 7,00,000. तुमने बराबर से उसमें रिवैल्यूएशन ऐड किया और माइनस उसका डिप्रिसिएशन किया. पक्का ना? अच्छा मतलब लास्ट का क्लोजिंग बता रहे हो. गुड, बताओ कितना है? 7,29,000. आउटर कॉलम में कितना बचेगा बेटा जी? 18,09,000. बेटा फिक्स्चर्स कितना है? फिक्स्चर्स है 85,500. झूठ बोलता हूं मैं, 1,95,000 है ना. 1,95,000. और बेटा फिक्स्चर्स का फिगर बता नीचे जाकर. 71,250 सही है बेटा. आउटर कॉलम का फिगर बता. 266,250. टोटल बता दो बेटा जी मुझे कितना आ रहा है? 20,00,000. 20,75,000. Is that what you say? 75,250. Okay. Let's come down to our balance sheet. Yes. Here I need to write down. बेटा कितना बता रहा था तू? 250 ना? ओके. उसके बाद में बेटा इनटेंजिबल. बेटा मैंने कहा था नॉक ऑफ नहीं करना है सीआर के साथ. तो बताओ कितना है? गुडविल दोनों का ऐड करो. 375 प्लस 1,12,500. 375,000 प्लस 1,12,500. आउटर कॉलम में बताओ कितना आएगा? 487,500. बेटा करंट असेट में इन्वेंट्रीज ए लिमिटेड की 2,70,000 और मेरे रसगुल्ले बच्चों ये कितना है? 1,80,000. टोटल बन जाएगा 4,50,000. माइनस करोगे आप स्टॉक रिजर्व 60,000 इंटू 25 डिवाइड बाय 125 कितना आ रहा है? 12,000 ना? 12,000 ही आया था ना. सो 12,000 अगर माइनस करेंगे तो आपका आउटर कॉलम में फिगर आएगा 4,38,000. सही है. फिर जब ट्रेड रिसीवेबल की बात आई गई है यहां तक, तो ट्रेड रिसीवेबल उन्होंने बता रखे है बेटा जी डेटर्स 9,45,000 प्लस 3,16,500. तो आउटर कॉलम का फिगर बताओ बेटा 12,00,000.
57,000. Is that what you say? Cash and cash equivalent, batao beta. Cash and cash equivalent. So can I not say 1,50,000 plus 45,000? Outer column mein beta figure likhunga main. 150 plus 45,000 is 1,95,000. Is that okay? Rasgulle bachcho, uske baad mein trade investment to lena nahi kyunki wo written off ho gaya. For consolidated financial statement, equity shares हम लेते नहीं, balance at bank हमने add कर दिया, और रसगुल्ले बच्चों A limited का balance ये knock off होकर यहाँ पर क्या बनेगा? Remittance in transit. I hope you get this point. Why remittance in transit? सही है ना? कितना है बेटा remittance in transit? 7,500. You can also club this with 1,95,000. 7,500 आप 1,95,000 में भी add करकर outer column में दिखा सकते हो. हाँ चलो अभी total लेकर बताओ. Tally नहीं हो रहा है. हाँ भाई ये मतलब कितना है बताओ. सही जवाब. हैप्पी.